प्रभा भट्ट जी हैं, जो रांची नमस्कार जो हमारा चैप्टर है उसकी वो सचिव हैं। नमस्कार सबको। शेष लोग बाद में जब जुड़ेंगे तब हम उनका परिचय करा देंगे। यह कार्यक्रम करने की प्रेरणा हम सब लोगों को कुछ समय पूर्व जो यूएसए की नेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी उस समय पर हमने जो वर्चुअल टूर कराकर और अपने गांव में होने वाले कार्यों का दिग्दर्शन उनको कराया था उससे मिली, और हमको लगा कि यदि विदेश के लोग हमारे इस कार्यक्रम से इतने प्रभावित हो सकते हैं और उनको प्रेरणा मिल सकती है हमारे कार्य से, तो फिर हम भी अपने देश के जो सब कार्यकर्ता हैं, हमारे देश में जो समिति के सदस्य हैं, चैप्टर्स हैं, उन सब के लिए भी इस प्रकार के कार्यक्रम का आयोजन करें। आज ये एक ऐतिहासिक क्षण है क्योंकि पहली बार यह प्रयोग हम आरोग्य फाउंडेशन की ओर से करने जा रहे हैं। आप तो इसमें राजस्थान के एक गांव माड़ का, जो कि विराट नगर ब्लॉक में जयपुर डिस्ट्रिक्ट में है, और वहां पर हमारा एक एआरसी अर्थात 30 गांव का एक संच, जिसे हम एकल की भाषा में कहते हैं, चलता है। प्रत्येक गांव के अंदर एक आरोग्य सेविका होती है और वो आरोग्य सेविका आपको वहां पर होने वाले कार्यों के बारे में बताएंगी। इसमें जो विभिन्न प्रकार के कार्य होते हैं वो सब अभी आपको धीरे धीरे करके इस कार्यक्रम के दौरान में आपको पता लगेंगे। जयश्री कैलासन। अभी डॉक्टर जयश्री कैलासन इस प्रोग्राम का थोड़ा ब्रीफ आपको बताएगी, और मैं सभी जितने लोग भी जुड़े हैं उनसे कहती हूँ कि हो सके तो अपने आप को म्यूट रखें ताकि दूसरी आवाजें डिस्टर्ब ना करें। जयश्री। सरिता जी एक मिनट, मुझे थोड़ा प्रॉब्लम है इधर, एक मिनट, आई जस्ट गेट ऑफ एंड देन कम। Okay. So let me, can you hear me now? Yeah. Let me briefly talk to you about Arogya Foundation of India. I will go through what the whole organization is about and then what we do as a part of this in Karnataka and so on. So everybody must be wondering what Arogya Foundation is. We are actually part of Ekal Foundation, which is a non-profit organization with the mission to basic education. So this has been around for more than 35 years and has volunteers spread across the different countries. And it has establishment of schools of more than 3 lakhs and throughout India and in Nepal. So initially when our volunteers in Ekal went to villages finding out about education and fulfilling their educational needs, it was found that it is the health requirements and the health problem of the rural areas need to be addressed first and foremost before other things could come in play. So they also felt that it's not just education, also health was a big priority. Hence, the Arogya Foundation of India was established as a part of ACL to improve the health and wellness in the villages. Next, please. Yeah. So, it has been successfully implemented in several states like Jharkhand, Rajasthan, MP, Gujarat, UP, Maharashtra, and also in Jammu and Kashmir. And it has about 1,100 villages across India. Our goal is to increase the number of villages, improve the work that we do. So what the cluster of 30 villages is divided into, it's called a Sanch. And then you have one Sevika per village, and then one Sanyojika for every 10 villages.
And then you have another coordinator for 90 villages, so that we have a very structured organization, and each individual village is taken care of by the sevikas, and then their activities are monitored. And usually the sevika is from that particular village only, a native of that village, and a woman who has lived there, who knows the people, so can communicate with the people. So we are not, so that way the villagers feel more comfortable with them. So we choose sevikas from that community and from that particular village only. So the different programs that we have are, वॉइस बंद हो गई है वॉइस एक एक मिनट So we look at, when we mean by health in the villages, we look at very integral development of health. It is not just going, doing a camp for a day, or sending them to the hospital or so on. So we look at physical, mental and social well-being and a holistic approach to healthcare. So what are the things that we focus on? First of all, personal hygiene. We take it for granted that, taking a bath, keeping your nails clean, all this is a very normal part, but we do find when the sevikas go to villages, they do find that many children need education regarding that, about basic things like washing your hands before you eat, having a bath, cleaning your nails, keeping your surroundings clean, personal hygiene, and so on. And another focus is also on sanitation. And in villages, usually whatever water they use, there is not proper sewer system. So whatever they use, it just goes into the backyard as an open area where it breeds mosquitoes and causes of other illness. So disposal of wastewater and soak pits and compost pits, disposal of excreta toilets, safe drinking water, all these are part of the sanitation effort. The next effort that we do is very disease-specific prevention. See, some people in the villages may be having illnesses like high blood pressure, or some may even have TB, but they may not know the importance of taking the medicines on a regular basis. So our volunteers, they know each and every family, the sevika knows every family in the village. So she ensures that the patient, the people take the medications, adhere to whatever prescriptions the doctor has been given, and so on. So it provides very personal care on a one-to-one level. So another very common thing that we find in villages is high nutrition among women and children. Simple things like anemia, they don't have, the blood counts are very low, and after having one or two children and with other issues, they have very severe anemia which can be easily treated. So we do anemia screening, the sevikas check their blood hemoglobin levels and give them medicine if necessary, or mostly they treat it with herbal remedies only. And in case of children, a lot of children are very, very malnourished just for the simple fact that they don't get enough nutrition. So the sevikas measure the height and weight of the children. They're given birth charts and growth charts to see if they fit in appropriately. So that even by improving the nutrition of the children, they can do a lot of help to the community. And another thing that the sevikas also do is herbal remedies and first aid. For minor ailments, it is not possible for the person in the village to go to a healthcare facility. So right there, whatever minor ailments, for cough, for cold, or for fever, whatever herbal remedies that they can use, they are trained to, they are educated to make use of that. And the sevikas also have some first-hand knowledge about the first aid for insect bites, snake bites, falls, how to do a bandage, how to do a minor dressing, and so on. They are trained for that, so that they can take care of that in the village till at least up until the time they can get to a proper health facility. Another initiative that, especially with the corona around, has really come up is telemedicine. And we plan to tap into this resource. It's already existing in a few states. So this will help connect the rural communities to the urban areas. And that is where the Nagar Sangathan, where people in our in urban areas, the doctors in urban areas, will be providing care through the sevikas, through telemedicine, to the people in the villages.
and screening blood pressure, eye care vans. These are some of the other directly health initiatives that urban communities can participate with them. So how do they do it? How do the sevikas achieve all this? First of all, the sevikas are trained, given training for all these initiatives. Then they need to spread it among the villagers. The fact that they are one among the village people also helps a lot. So they have a one-on-one connection. They use poster demonstration, they use wall writings, rallies, then they go to schools, get the height, weight of children, they do house visits. So these are all the different methods by which our sevikas help in the work of Arogya Foundation. So I will pass it over to Dr. Mukul Bhatia ji, who will take us to a virtual orientation. कुछ अपने देशभर के अधिकारी आरोग्य फाउंडेशन से संबंधित और जुटे हैं, मैं उनका भी परिचय करा देता हूं। श्रीमती बीनू नंदा जी दिल्ली से जुटी है, जो हमारे सह ट्रेजरर हैं। श्रीमान सतीश गुप्ता जी आगरा से जुड़े हैं, जो हमारे राष्ट्रीय संगठन मंत्री हैं। डॉक्टर सतपथी हमारे साथ में है, जो सह योजना प्रमुख है। डॉक्टर भौमिक उपाध्याय बड़ौदा से जुड़े हैं, जो हमारे राष्ट्रीय संगठन मंत्री हैं एकल आरोग्य योजना के। डॉक्टर वानी अहलूवालिया जी, राष्ट्रीय सचिव हैं एकल आरोग्य योजना की। डॉक्टर प्रेमचंद राष्ट्रीय प्रशिक्षण प्रमुख हैं। अब हम आपको राजस्थान ले चलते हैं, जहां पर हमारे कार्यकर्ता गांव में किस प्रकार से हमारा कार्य चलता है आरोग्य का, यह दिखाएंगे। राजस्थान के जयपुर जिले के विराट नगर ब्लॉक में एक गांव है मांड, जहां पर कि आप सब लोग अभी उन सब कार्यों का दिग्दर्शन करेंगे। हम वहां पर अपने संभाग प्रमुख श्री मनोज कुमार शर्मा जी के साथ इस टूर को करेंगे, और कुछ आरोग्य सेविकाएं, संयोजक, हमारे प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर भी वहां उपस्थित हैं। तो अब मैं मनोज जी से आग्रह करूंगा कि वो इस कार्य का दिग्दर्शन शुरू करें। सभी को मेरा जय श्री राम। मैं मनोज कुमार, राजस्थान। हेलो, हाँ, सुनाई दे रहा, आवाज आ रही है। हाँ, मैं मनोज कुमार, राजस्थान से आरोग्य योजना प्रमुख। कैमरा चालू करो। तो अभी हमारे यहाँ पे जो कार्यकर्ता उपस्थित हैं, तो एक बार उनका मैं परिचय करा देता हूँ। मैं उसके लिए आग्रह करता हूँ शिवराम जी से कि वो कार्यकर्ताओं का परिचय कराएं। सभी को एकल प्रणाम, जय श्री राम। आज के इस अद्भुत और एक अनोखे कार्यक्रम में आप सबका पांडव नगरी विराट नगर के पौराणिक स्थल मैड में हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। परिचय की दृष्टि से हम बढ़ते हैं। श्रीमान मनोज जी साहब, आप हमारे आरोग्य प्रकल्प है उसके प्रमुख एसटीओ राजस्थान। श्रीमान बनवारी लाल जी, आप हमारे इस गांव के यहाँ के ग्राम प्रमुख हैं। बहन पूजा जी, आप हमारे विद्यालय ग्राम खेड़ा की आरोग्य सेविका हैं। बहन कोमल जी, आप हमारे गांव मैड की आरोग्य सेविका हैं। बहन सालू जी, आप हमारे विद्यालय ग्राम बाणगंगा की आरोग्य सेविका हैं। बहन रेणु जी, आप हमारे संच थानागा जी के आरोग्य सेविका हैं। भाई कैलाश जी, आप हमारे थानागा जी संच के आरोग्य सेवक हैं। कालू राम जी, आप हमारे विराट नगर संच के मैड उप संच के ही आरोग्य संयोजक हैं। महेश जी, आप हमारे विराट नगर संच के बीलवाड़ी उप संच के आरोग्य संयोजक हैं। सीताराम जी, आप हमारे इस संच के एकल की दृष्टि से यहाँ के संच प्रमुख हैं। धोलाराम जी, आप हमारे स्थानीय कार्यकर्ता हैं
और संकुल कोऑर्डिनेटर हैं यहाँ पे आरोग्य की दृष्टि से। अभी हम जिन जो हमारा परिचय करा रहे थे शिवराम जी, जय श्री राम, जो हमारा अंचल अलवर है उस अंचल के अभियान प्रमुख के नाते हम सबका काम देखते हैं अलवर में। तो अभी मैं अभी जो पोषण वाटिका की दृष्टि से मैं सेविका से आग्रह करता हूँ सालू जी से कि वो अपना पोषण वाटिका की दृष्टि से हम सबको अवगत कराएं। जय श्री राम, मैं आरोग्य सेविका शालू गुजर। जय श्री राम, मैं आरोग्य सेविका शालू गुजर ग्राम मेड। जैसे हमने हमारे यहाँ पर पोषण वाटिका लगा रखी है जिसमें हमने सबसे पहले यहाँ गाजर उगाई हुई है जो आप देख रहे हैं। गाजर विटामिन ए एंटीऑक्सीडेंट में पाया जाता है। ये एक रंगीन फल है जो शरीर में प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में सहायक है। वजन घटाने के लिए इसका उपयोग कच्चे रूप में या सलाद के रूप में किया जाता है। यदि हमें वजन बढ़ाना है तो इसका उपयोग हम गाजर का हलवा के रूप में उपयोग कर सकते हैं। इसके बाद में आगे है धनिया है, ये जो हमने अभी लगाया हुआ है जो छोटा छोटा है अभी, इसका उपयोग हम प्रत्येक सब्जी में सब्जी के स्वाद के लिए करते हैं। इसकी हरे धनिया की चटनी भी बनाई जाती है जो हमारे शरीर के लिए बहुत लाभदायक होती है। ये गैस्ट्रिक को भी खत्म करती है। इससे आगे ये सब काम हम जैविक खाद के द्वारा करते हैं। इसमें हम गोबर के खाद का उपयोग करते हैं और जो भी हमारे रासायनिक दवाइयां हैं उनको उपयोग बिल्कुल भी नहीं करते हैं। इसके आगे हमने जैसे ये लहसुन लगाया हुआ है क्यारी में, लहसुन में विटामिन ए विटामिन B1 BE B6 सी फ्लोरिक एसिड सोडियम फास्फोरस ये हार्ट की बीमारी में काम आते हैं और कैल्शियम आयरन जिंक भी पाया जाता है। जिंक रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। ये कोरोना में इसका उपयोग किया गया। ये हाथ पैर के जोड़ों के दर्द को रोकने में सहायक है। आम भाषा में सभी लोग इसका सब्जी में उपयोग करते ही हैं। इसके आगे हमने यहाँ पर एक क्यारी में ये मूली लगाई हुई है। मूली में विटामिन ई विटामिन ए विटामिन सी पाई जाती है। इसे सलाद के रूप में भी काम में लेते हैं। चोट की दृष्टि से ये मुंह के छालों के लिए काम में ली जाती है। मूली की सलाद को भी रूप में हम काम में लेते हैं। मूली की भुजिया भी बनाई जाती है और यह हमारे शरीर के लिए हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक है। ये जैसे हमने इस बाउंड्री पे लगाई हुई है ये दिख रहा है, ये अभी छोटे छोटे पेड़ हैं। इसके आगे हमने यहाँ मेथी लगाई हुई है, ये अभी छोटी छोटी है, कुछ समय बाद में ये बड़ी हो जाएगी। मेथी में इसमें आयरन विटामिन डी मिनरल ये सब पाए जाते हैं। इसकी सब्जी बनाते समय खटाई का उपयोग किया जाता है जिसमें हम नींबू या अपनी जो भी खटाई घर में उपयोग में ली जाती है वो उसका उपयोग कर सकते हैं। इस मेथी के पराठे भी बनाए जाते हैं। आलू मेथी का भी उपयोग किया जाता है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है और हमारे जो शरीर में पोषक तत्वों की कमी होती है उनको दूर करती है। इसके बाद में ये देखिए इधर हमने मिर्ची लगाई हुई है। ये हरी मिर्ची में विटामिन सी विटामिन ई पाई जाती है जो त्वचा की सुंदरता को बढ़ाने में बहुत ही लाभदायक होती है। बुढ़ापे में जो झुर्रियां पड़ जाती हैं वो भी इससे कम पड़ती हैं। और प्रत्येक सब्जी में हरी मिर्ची का उपयोग हम करते हैं। मिर्ची का अचार भी हम बनाते हैं जिसे हम काफी समय तक खा सकते हैं। मिर्ची को गांव में
मतलब जैसे छाछ में मिर्ची को डालकर उसको काफी लंबे समय तक रख सकते हैं और प्रतिदिन खाने के साथ उसको उपयोग कर सकते हैं। ये देखिए हमने क्यारी में पालक भी लगाया हुआ है, जैसे ये छोटा छोटा है, अभी कुछ समय बाद में ये बड़ा हो जाएगा और सब्जी में गेरने के लिए उपयोग हो जाएगा। पालक इसमें आयरन, कैल्शियम, मिनरल आदि पाए जाते हैं। इसकी सब्जी को हम लोहे की कढ़ाई में बनाते हैं क्योंकि लोहे की कढ़ाई में भी सभी पोषक तत्व आयरन मौजूद होता है जो हमारे शरीर के लिए आवश्यक है। इसको लोहे की कढ़ाई में बनाने के लिए उसमें तेल थोड़ा कम डालना है हमें और अधिक से अधिक पानी का उपयोग करना है क्यों तेल हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। इस पालक को हम उसके पालक का रायता भी बनाते हैं, पालक की छाछ में डाल के खड़ी भी बना सकते हैं हम, और इसको आलू पालक या पनीर पालक के रूप में भी उपयोग में लिया जाता है। गांव में पालक का उपयोग अधिक किया जाता है। इसके इस हमने ये 4-5 क्यारियां यहाँ लगा रखी हैं पालक की, आप देख रहे हैं। इसके बाद में आप आइए, ये हमने जैसे साटी लगा रखी है, ये साटी है जो हमारे आम भाषा में गांव में इसका अधिक उपयोग किया जाता है। साटी को काट कर चीर कर और छाछ और बेसन के साथ मिलाकर इसकी कड़ी बनाई जाती है जो बहुत अच्छी होती है और हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। वैसे हमें हरी सब्जियों का ज्यादा उपयोग करना चाहिए तो इसमें ये गांव में सर्वप्रथम आती है। ये आप देख रहे हैं, ये हमारे 4-5 क्यारियां हैं जिसमें हमने बहुत सारी चीजें लगा रखी हैं। इधर आगे आएंगे, देखिए जैसे ये अभी छोटा छोटा है, थोड़ी कुछ समय बाद में ये बड़ा हो जाएगा। अब देखिए जैसे हमने आगे अमरूद लगा रखा है, ये हमारे इस पोषण वाटिका में 5 पेड़ अमरूद के लगाए हुए हैं। जैसे इसमें ये अमरूद भी लग रहे हैं, अमरूद विटामिन ए, विटामिन सी, आयरन क्षमता को बढ़ाता है और इसमें फाइबर होने के कारण ये पेट दर्द को भी साफ करता है। इसके बाद में जैसे आप देख रहे हैं, ये हमने गन्ने का पेड़ लगा रखा है। इसका जब हमें पीलिया रोग हो जाता है तो इसमें इसका उपयोग अधिक किया जाता है। इसका जैसे हम जूस बना करके भी या सीधे खा के भी इसका उपयोग करते हैं। आगे जैसे ये लौकी है, लौकी का उपयोग हम रायता बनाने के लिए भी किया जाता है। लौकी की सब्जी भी बनाई जाती है, इसमें सभी पोषक तत्व मौजूद होते हैं इसलिए हम इसका सब्जी में उपयोग करते हैं। अगर पैर में जलन होती है तो इसको घिसकर लगाने से वे जलन कम हो जाती है। इसके आगे जैसे ये हमारी लौकी की बेल है, वो काफी लंबी है जो दूर तक ये जैसे जो गांव में जो छपरा बनाया हुआ है उसके ऊपर तक ली गई है। तो इसमें जैसे छोटे छोटे फल भी आ रहे हैं, उसमें फूल है, लौकी छोटी छोटी है, कुछ समय बाद में ये उपयोग में लेने लायक हो जाएगी। इसके बाद में आगे हम नींबू के लिए, इसमें नींबू विटामिन सी का एक अच्छा स्रोत होता है जो चोट के बाद घाव को ठीक करने में काम में आता है। विटामिन सी का उपयोग मसूड़ों को जो खून आता है उसको रोकता है। मुंह में जो छाले हो जाते हैं उसके लिए नींबू का उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग हम कोरोना में जैसे चाय, नींबू की चाय के रूप में बहुत अधिक हुआ है। नींबू की चाय बनाने के लिए जैसे 2 कप हमने पानी लिया, उसमें हमने थोड़ी चाय की पत्ती और चीनी डाली, उसको नीचे उतार के भगोने में हमने नींबू के
फुट काट के एक कप में हमें आधे नींबू का उपयोग करना है, उसको उसमें डाल के इसका प्रतिदिन उपयोग करने से हमें गैस्ट्रिक वगैरह में भी अच्छा फायदा मिलता है और ये रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए काम में आता है। इसके बाद में आगे अनार है, इसमें आयरन विटामिन सी डी पाया जाता है। इसका छिलका छाया में सुखाकर चूर्ण बनाकर इसका उपयोग दस्त होने पर किया जाता है। इसे एंटीऑक्सीडेंट यह पाया जाता है, इसमें बुढ़ापे में होने वाली बीमारियों को खत्म करता है और बुढ़ापे में झुर्रियों को नहीं पड़ने देता। जैसे हमने यहाँ पर कद्दू लगा रखा है जिसमें अभी फूल आ रहे हैं, कुछ समय बाद में इसमें फल आने शुरू हो जाएंगे। इसका हम सब्जी के रूप में उपयोग करते हैं। रुको रुको, जैसे ये आगे आम है जिसके हमने हमारे इसमें कई पौधे लगा रखे हैं। इसमें विटामिन ए सी मिनरल सोडियम फास्फोरस अधिक मात्रा में मिलता है। ये रतौंधी रोग जो बीमारी होती है उसमें अधिक लाभदायक होते हैं। ये बड़े पेड़ हमारे उस साइड में है, ये छोटे छोटे पेड़ जो हम तैयार कर रहे हैं वो इधर हैं। कुछ समय बाद ये पौधे तैयार हैं, इन्हें हम दूसरी जगह लगाकर इनकी अच्छी देखभाल की जाएगी। अब इसके बाद में हमारी रेनू बहन जी आपको औषधीय वाटिका के बारे में बताएंगे। हाँ बोलो। चलो, जय श्री राम। आरोग्य सेविका रेनू शर्मा, गांव बाणगंगा। जैसा कि हमारी पोषण वाटिका है उसमें औषधीय वाटिका है, उसमें सहजन का पेड़ है जो हमारी बहुत सी सहजन दवा के लिए सहजन का पूरा पौधा उपयोगी है। रोग जिसमें उपयोग आता है ये पूरा पौधा, मसूड़े की सूजन और इसमें सहजन इसका पौधे का कैसे उपयोग किया जाता है। सहजन की जड़ डाल पत्ते का और इनका काढ़ा बनाकर मुंह में भरकर दिन में 3-4 बार देखकर देर रखने से मसूड़े की सूजन में आराम होता है और साथ ही मुंह के छालों और बदबू भी खत्म होती है। और इसके पत्तों में रतौंधी एक रोग है, इसमें इसके पत्तों में प्रचुर मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है। ये हर जोड़ी में सोडियम पोटेशियम और कैल्शियम कार्बोनेट भरपूर मात्रा में पाया जाता है। हर जोड़ी में कैल्शियम कार्बोनेट और फास्फेट होता है जो हड्डियों को मजबूत बनाता है। आयुर्वेद में टूटी हड्डी को जोड़ने के लिए इसे रामबाण माना गया है। इसके अलावा कफ वातक नाशक होने के कारण बवासीर और वात कृश और कृमि रोग, नाकों से खून बहने के आदि इनमें काम आता है। और ये पपीता है, इसमें इसके पत्तों का रस निकालकर प्लेट में काम आता है और इसमें विटामिन ए और पेपिन पदार्थ पाया जाता है जो पेट के लिए बहुत लाभदायक होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी पाया जाता है, यह रतौंधी बीमारी में भी काम आता है। इसमें विटामिन ए के होने के कारण रतौंधी बीमारी भी नहीं होती है और इसके पत्तों का
इसके पत्तों का रस निकालकर इसमें जो प्लेट डाउन हो जाती है उसमें प्लेट बढ़ाने के लिए भी काम आता है। सहतूत आगे है, सहतूत इसमें विटामिन ए विटामिन सी पाया जाता है जो प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इसका उपयोग पेट सफाई के लिए किया जाता है और किसी को वजन घटाने में भी काम आता है। जैसे कि अनार का है, इसमें आयरन विटामिन सी डी पाया जाता है। इसका छिलका छाया में सुखा का चूर्ण बनाकर इसका उपयोग दस्त होने पर भी किया जाता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जिसमें बुढ़ापे में होने वाली बीमारियां को कम करता है और बुढ़ापे में जो शरीर में झुर्रियां पड़ती है उनको भी कम करता है। इसके आगे केला, केले के पके हुए केले के अंदर सोडियम फास्फोरस और कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। कच्चे केले के लिए सब पेट के लिए फायदेमंद रहती है। किसी के दस्त होने पर केले के टुकड़े को टुकड़े के साथ दही के साथ लेने से दस्त ठीक हो जाते हैं। और किसी भी महिला को श्वेत पदर की बीमारी है तो उसको भी सुबह खाली पेट दही के साथ लेने से श्वेत पदर भी ठीक होता है। और 6 माह के बाद बच्चे को केले और दूध के साथ मिलाकर खिलाने से पोषक तत्व मिलते हैं। इसके आगे है खरेटी, इसमें हम इसके बीजों को हम लड्डू बनाने के लिए काम में लेते हैं। जो प्रसव होने के बाद महिला को जो कमजोरी होती है उसको इसमें इसके लड्डू बनाकर खिलाए जाते हैं। इसके बाद ये सहजन का छोटा पेड़ है, इसके छोटे छोटे फूल आते हैं, उनकी हम सब्जियां बनाकर भी खाते हैं जिससे पेट और अपच की बीमारियां भी दूर होती है। और ये बिल है, बिलपत्र शरीर में गर्मी बढ़ने पर या मुंह में गर्मी के कारण यदि छाले हो जाते हैं उनमें काम आता है। इसकी पत्तियों को तोड़कर 2-3 पत्तियों को तोड़कर मुंह में रखने से और चबाने से छाले समाप्त हो जाते हैं। यह बहुत सी बीमारियों में काम आता है जैसे कि बुखार, हृदय रोग, हार्ट अटैक, ऐसी बीमारियों में भी इसका उपयोग किया जाता है जिसके लिए इसका जूस भी बनाया जाता है। नीम बता दे एक तो। ये लेसवे का पेड़ है, इसके पत्तों का रस निकालकर जो फटी एड़िया है उन पे लगाने से एड़िया ठीक होती है और इसका अचार भी डाला जाता है। और ये नहीं तो मत रखो तुम। ये हमारी औषधीय नीम है, इसके पत्ते सूखे हुए पत्तों का हम औषधीय धुआं में काम लिया जाता है जो कि गांव में मच्छरों को भगाने के लिए काम आ जाता है। और इसकी धातुन जो दांतों के लिए सबसे मजबूत रहती है और अच्छी रहती है, जो दांतों में कीड़े लग जाते हैं वो भी नहीं लगते और इसको लगातार करने से दांत मजबूत भी होते हैं, टूटते भी नहीं है। और इसका जब हम किसी के फोड़े फुंसी हो जाते हैं तो इससे फोड़े फुंसी होने पर इसकी पत्तियों को पीस कर उस पे जो फोड़े फुंसी है उन पे लगाने से ये ठीक हो जाता है। इसकी छाल है उसको भी काट के और उसको घिस के वो फोड़े फुंसियों पे लगाया जाता है। जैसे चेहरे की फुंसियां होती है बारीक बारीक से उन पे भी लगाया जाता है। और इनके पत्तों का गर्म पानी में उबाल कर उसके नहाने से दाद खुजली की समस्या भी दूर होती है। ये खजूर है जो रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में काम आती है और जिसको सर्दियों में दूध के साथ खाया जाता है शाम को, पंड खजूर। और जिसमें जुखाम बुखार की समस्या, गले में खराश, वो सब ठीक होती है।
ये बील का छोटा पेड़ है जो सब काम में आता है, और ये भुई आंवला है। इसका उपयोग पीलिया, श्वेत पदर, भूख न लगना, पेशाब की जलन, फोड़ा फुंसी, जी मचलना आदि में काम किया जाता है। भुई आंवले का पूरा पौधा हम काम में लिया जाता है। इसका पूरा पौधा उखाड़ कर इसको, इसका जूस निकाल, इसका रस निकाल कर पीने से यह अच्छा ठीक रहता है, और इसके जो रस है उसको खुद लगाने से खुजली भी बंद होती है। और इसका चूर्ण 3 या 5 ग्राम प्रतिदिन सुबह शाम दूध के साथ पीने से श्वेत पदर की बीमारी ठीक होती है। नीम गिलोय है जिसको अमृता है, ये सभी प्रकार के संक्रामक रोगों में काम आती है। इसका हम काढ़ा बना के भी पी सकते हैं, और इसके पत्तों का उपयोग हम पपीते के पत्ते के साथ प्लेट बढ़ाने में भी किया जाता है। नीम गिलोय का काढ़ा काली मिर्च, लौंग, डोरा, हल्दी, इलायची, दालचीनी, तुलसी के पत्ते, गुड़ आदि को मिलाकर इसका काढ़ा तैयार किया जाता है, जिसको, और जो नीम में चढ़ने वाली ग्लोई होती है वो ज्यादा अधिक अच्छी होती है। इसमें रोग प्रतिरोग क्षमता बढ़ाने के लिए भी लाभदायक रहती है, और इस ये किसी के भी बुखार होता है बुखार में भी काम आती है। इसकी डाली को तोड़कर चबाने से बुखार भी ठीक हो जाता है। भूख न लगने पर भी, नीम गिलोय का भूख न लगने पर भी इसका उपयोग किया जाता है। एलोवेरा, इसका उपयोग हम जलने पर और सुंदरता निखारने के लिए भी किया जाता है। और जैसे कि ऐसे में से पहले ही बाल झड़ जाते हैं, बाल पक जाते हैं, उनके लिए भी काम आता है। भूख की कमी और कब्ज, लीवर, एलोवेरा में बहुत अच्छा काम आता है। एलोवेरा बहुत अच्छा काम आता है। किसी भी कोई भी वहन या जल जाती है तो उसके स्थान पर इसकी पत्ती को तोड़कर लगाने से फफूले नहीं होते हैं और जलन भी नहीं होती है। एलोवेरा को देसी भाषा में हम गांव में ग्वार पाठा बोलते हैं। ये नीम गिलोय है, अभी पहले बता चुके हैं, ये नीम में चढ़ी हुई है। इसका उपयोग मासिक धर्म में अधिक खून जाने पर ही इसका उपचार किया जाता है, और भूख न लगने पर भी इसका उपचार किया जाता है। सेमल, ये सेमल का पौधा है। इसका उपयोग हाथ पैरों के जोड़ों में दर्द के लिए किया जाता है, और ये मर्दांगी शक्ति बढ़ाने के लिए भी काम आता है। इसके पौधे के जड़ सबसे अधिक काम आती है। जड़ को सुखाकर इसका चूर्ण बनाया जाता है, जो सुबह खाली पेट लेने से बहुत लाभदायक होता है। इसका उपयोग हम अस्थमा, दस्त, घाव और ल्यूकोरिया, एनीमिया व त्वचा संबंधित बीमारियों में भी किया जाता है। अगला जो विषय है, हम पिट के बारे में बताने जा रहे हैं। पिट जीवामृत या पिट? जीवामृत, उसके बाद में पिट है, पहले जीवामृत। चलो जैसे शिवराम, अंचल अभियान प्रमुख, अंचल अलवर। अभी हम जानेंगे जिस प्रकार से बहनों ने
हम सबको एक पोषण वाटिका और एक औषधि वाटिका का भ्रमण करवाया। वहां पे लगे हुए फलदार पौधे, सब्जियां और औषधि पौधों की जानकारी दी। ठीक है, हमने ये बोए, लेकिन वर्तमान परिस्थितियां ऐसे निकल के आ गई कि हम आज रसायन और विभिन्न प्रकार के केमिकलों के ऊपर डिपेंड हो गए। उनके माध्यम से आज हमारे गांव में भी इसका बीमारियों का बहुत अति प्रचुर मात्रा में प्रकोप बढ़ा है। इसको कम करने के लिए इन्हीं चीजों को हम जैविक के माध्यम से उत्पन्न करें। तो जैविक किस प्रकार से उत्पन्न करें, उसके लिए जैविक खाद चाहिए। जैविक खाद बनाने के लिए जैविक केचुए चाहिए, और केचुए हमारे पास नहीं है तो हम कैसे उत्पन्न करें, कैसे बनाएं? इसके लिए हमें एक जीवामृत बना करके केचुए उत्पन्न कर सकते हैं, जिसमें जिसकी मैं विधि आपको बताने जा रहा हूं अभी कि केचुए हम कैसे तैयार कर सकते हैं। इसके लिए सर्वप्रथम हमें कुछ चीजों की आवश्यकता होती है। देखिए, ये देखिए एक मिट्टी का घड़ा है जो लगभग 15 से 20 लीटर होता है, और ये मिट्टी का घड़ा पुराना होना चाहिए, जिसको हम शीतल पेय पानी के लिए, शीतल पानी पीने के लिए उपयोग करते हैं गर्मियों में, लेकिन उसके बाद जब वो काफी समय तक हम उसका उपयोग कर लेते हैं, उसके बाद का घड़ा होना चाहिए ये। इसके साथ ही हमारे पास 10 लीटर गौमूत्र, देसी गाय का गौमूत्र होना चाहिए, 5 केजी गाय का ताजा गोबर, 2 केजी गुड़, 2 केजी बेसिन, और 2-3 मुट्ठी मिट्टी की। और वो मिट्टी भी यदि हमें मिले तो पीपल के पेड़ के नीचे की मिले, क्योंकि पीपल का पेड़ हमेशा ऑक्सीजन छोड़ता है और उसमें उसके नीचे जीवाश्म होने की ज्यादा संभावना रहती है। इन सब का हम घोल बना करके, और जैसे ये अभी इसमें डाल रखा है हमने, इस प्रकार से इसमें डाल करके, और जैसा अभी हम, मैं जिस जैसे वातावरण में खड़ा हूँ, जिस आप मेरी जगह देखिए, मैं कैसी जगह पे खड़ा हूँ, ऊपर छायादार स्थान है, नीचे नमी आसानी से रह सकती है, ऐसी जगह पे हम एक खड्डा बनाएंगे। खड्डा बना करके और इस घड़े को किनारे से थोड़ा नीचे तक दबा देंगे। मिट्टी में दबाने के बाद लगभग 30 दिन बाद हम इस घड़े को खोलेंगे तो इसमें हमें सफेद सफेद कोकोन टाइप के अंडे से दिखाई देंगे, वो हमारे लिए जीवाश्म बनकर तैयार हो गए हैं। इसके बाद जब जीवाश्म हमारे पास बन गए हैं, कोकोन हमारे पास बन गए हैं, तो वो हमारा जीवामृत बनकर तैयार है। इसके लिए एक बात हमें थोड़ी सी ध्यान में रखना आवश्यक है कि जो कोकोन बने हैं वो 30 दिन में तो बनकर तैयार हो जाएंगे, लेकिन यदि 35 दिन से ज्यादा का समय हम उसको घड़े में रखते हैं तो वो नष्ट हो जाएंगे। इसलिए हमें आवश्यकता ये होती है कि हमें 30 से 35 दिन के बीच में उनका उपयोग हमें कर लेना चाहिए। मटके में 35 दिन से ज्यादा हमें उनको नहीं छोड़ना है। जब हमारे कोकोन बनकर तैयार हो गए जीवामृत, तो अगली विधि की तरफ चलते हैं कि जैविक खाद कैसे बनाए। तो जैविक खाद बनाने के लिए एक जैविक खाद बनाने के लिए हम वैसे एक मोटे मोटे रूप में एकल पद्धति से हम विभिन्न, वैसे तो जैविक खाद विभिन्न प्रकार से जैविक खाद बना सकते हैं, ढेर पद्धति से बना सकते हैं, संजीवनी जैविक खाद बना सकते हैं और भिन्न भिन्न प्रकार से बना सकते हैं, लेकिन जो यहाँ पे एकल पद्धति फर्स्ट सेकंड थर्ड, लेकिन उसमें एकल पद्धति हम फर्स्ट को यहाँ पर दिखाने का प्रयास करेंगे, जिसमें एक हम रूफ लेते हैं 7 फीट लंबी, एक खेली टाइप में जिसको गांव को बोलते हैं, एक बेड बनाते हैं और 3 फीट उसकी चौड़ाई होती है, 1.5 से 2.5 फीट उसकी ऊंचाई होती है, उसको हम पक्का बनाते हैं। पक्का बनाने के बाद नीचे से उसका फर्श भी पक्का होता है, उसमें लगभग 40 केजी गोबर जो लगभग 10 से 15 दिन पुराना होता है वो हम उस पिट के अंदर डालते हैं, और उसके बाद जो हमारे पास जो घड़े के अंदर जो कोकोन बने हैं, जो जीवामृत बना है, उसका छिड़काव पूरी पिट के अंदर करके लगभग 20 केजी गोबर उसके ऊपर फिर से इतने ही दिन पुराना, जिसमें बिल्कुल भी हिट नहीं होती है पुराने गोबर में, उसके ऊपर डाल देते हैं। उसके ऊपर डालने के बाद हम उसके ऊपर एक टाट की बोरी, जिसको टाट बोलते हैं, उसकी टाट की बोरी उसके ऊपर डाल करके, और टाट की बोरी डाल करके उसके ऊपर पानी का छिड़काव मार देते हैं, पानी डाल देते हैं। अब इस पिट की थोड़ी सी एक खासियत यह है कि इसको हम एक तो भराव, पानी का भराव क्षेत्र, जैसे बारिश का भराव क्षेत्र है, ऐसी जगह पे मतलब नहीं बनाएंगे, थोड़ी सी उपयुक्त स्थान पे इसको बनाएंगे, जैसा मैंने वातावरण दिखाया, ऊपर छायादार स्थान इसके ऊपर होना चाहिए। और इसके बाद में हम इसमें देखते हैं कि वो खाद हमारी कितने दिन में बन जाती है, तो लगभग 40 से 45 दिन बाद हम इसमें देखते हैं तो कुछ हमारे को इसमें
और कोकोन कुछ और अंडे दिखाई देते हैं सफेद सफेद, और इसके अलावा कुछ केचवे चलते हुए दिखाई देंगे। वो केचवे जो हमारे उसके अंदर से निकले थे, जो कोकोन जो जीवामृत हमने बनाया था उसमें से जो केचवे निकले, उन्होंने कुछ और कोकोन दिए, वो कोकोन मिलेंगे, और जो जीवामृत में से जो कोकोन निकले उसके केचवे हमारे को मिलेंगे, इसमें मिल सकते हैं, क्योंकि देखिए इसमें कुछ दाना सा हमारे को दिखाई दे रहा है, तो हो सकता है मात्रा कम हो सकती है, लेकिन ये देखिए इसमें देखो दाना सा हल्का हल्का बनना शुरू हो गया। अब इस खाद को 45 दिन बाद इसमें 20 केजी गोबर और डाल सकते हैं, यदि मतलब केचवे की मात्रा अच्छी से दिखाई दे रही है, और लगभग 90 से 120 दिन के बीच हमारी ये खाद बनकर तैयार हो जाती है। अब खाद कैसे बनी, खाद की हम पुरखता मतलब उसकी पहचान कैसे करेंगे कि खाद बन गई है, तो इसके लिए हमें एक तो ये देखना होता है, बीच बीच में हमें कुछ सावधानियां बरतनी होती हैं कि केचवे मर जाए गर्मी से हीट से, तो उसकी नमी के लिए हमें कुछ चीजें देखनी होती हैं। जैसे एक मुट्ठी भरी खाद के अंदर से ऐसे थोड़ा सा निकाला और मुट्ठी भरी उसको भींचेंगे इस प्रकार से, तो यदि इस प्रकार से ये पानी यहाँ से चपचपा हो रहा है तो अब नमी की मात्रा ठीक है, जैसे अभी यहाँ से 2-3 टोपके आए, यदि उसमें धार बंध रही है तो पानी की मात्रा ज्यादा है, और यदि ये ऐसा दोनों में से कुछ नहीं हो रहा है तो पानी की नमी उसमें आवश्यक है, तो उसमें कुछ पानी का छींटा मार देंगे, ये तो नमी की बात हुई। खाद कैसे बनेगी, खाद बनने पे जैसे मैंने बताया अभी हल्का हल्का दाना इसमें बनना शुरू हो गया है, तो चाय जैसे हमारी चाय पत्ती होती है जिसका हम पेय पदार्थ के रूप में उपयोग करते हैं, उसके जैसा बारीक बारीक दाना इसमें बनना शुरू हो जाता है, और जब कंप्लीट दाना उसके जैसा हो जाता है, खुशबू भी लगभग सेम वैसी ही आती है इसमें, तो इस प्रकार का हो जाए तो ये खाद बनकर तैयार हो जाती है। इसके अलावा एक और इसकी विशेषता होती है कि मुट्ठी बांध करके सामने वाली दीवार पे यदि इसको मारेंगे तो पूरी बिखर जाती है, ये भी इसके बनने की एक विशेषता होती है। इसके बाद इसको पूरे को छान करके अलग करके कोकोन दोबारा से खाद डाल करके इसको हम बना सकते हैं। तो एक एक साधारण से तरीके एकल पद्धति फर्स्ट के माध्यम से हम इस प्रकार से जैविक खाद तैयार करते हैं, और जैविक खाद तैयार करने से पूर्व हम जीवामृत बनाते हैं। अभी जो पोषण वाटिका जैसा मैंने बताया, ये पोषण वाटिका पूरी बनी है, ये पूरी जैविक के माध्यम से तैयार की गई है, और इसमें नई भी क्यारियों में भी अभी सब्जियां बोई हैं, जैसे बहनों ने बताया अभी औषधीय पौधे हैं वो भी पूरे जैविक हैं यहाँ पे, जो आपने देखा और पुनः आप देख सकते हैं एक संतुलित पोषण वाटिका यहाँ पे हम सबको दिखाई दे रही है। तो ये एक हमने दिखाने का प्रयास किया आप सभी को यहाँ से बैठे हुए। सोक पिट के बारे में हम बताने वाले हैं। सोक पिट हेलो, अभी हम सोक पिट के बारे में हम बताने वाले हैं। अभी जो विषय है सोक पिट, तो हाँ मैं मनोज कुमार, संभाग आरोग्य योजना प्रमुख राजस्थान। अभी जो विषय है वो है सोक पिट, तो हम सोक पिट के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहला जो विषय है कि सोक पिट कहाँ बनाना चाहिए, उस दृष्टि से मैं बताने वाला हूँ। तो सोक पिट बनाने का स्थान जहाँ पानी का बहाव हो, जहाँ व्यस्त पानी निकलता हो, जैसे कुआ है, तालाब है, वो कुआ है, या फिर कोई हेडपंप है, या फिर अपने घर में कोई बर्तन जहाँ धोते हैं जिससे पानी निकलता है वो रास्ते में जा करके और एक गंदगी पैदा करता है, तो वो गंदगी ना हो उस दृष्टि से हम सोक पिट का उपयोग करते हैं। आप देख रहे हैं ये सोक पिट बना हुआ है, यहाँ से पानी निकलता है, और उस पानी को हम कैसे सोक पिट में व्यस्त करते हैं, तो सबसे पहले हम एक जो गड्ढा बनाते हैं वो किसी हेडपंप या किसी कुएं से कम उसकी दूरी 20 से 25 फुट होनी चाहिए, जिससे जो पानी है वो वहां निकलता है, मतलब पानी उसमें जो जाएगा वो उसको दोबारा हेडपंप या फिर अपना जो कुआ है वापिस उसको पकड़ नहीं करेगा, वो काफी फिल्टर होने के बाद में वो वहां तक पहुंचेगा, इसलिए उसको दूर हम बनाते हैं। दूसरा विषय है कि इसको बनाने की प्रक्रिया कितना बड़ा और कैसे बनाना है, तो अगर पानी का बहाव के अनुसार अगर अधिक पानी वहां से निकलता है तो बड़ा सोक पिट हमें वहां बनाना होगा, अगर पानी का बहाव कम है तो वहां हम छोटा सोक पिट बना सकते हैं। जैसे कि अभी पानी का बहाव यहाँ कम है, उस दृष्टि से हमने एक सोक पिट छोटा बनाया है।
तो उसके लिए हमने यहाँ पर अभी 5 फुट गहरा और 4 फुट लंबा और 3 फुट इधर चौड़ा, इस प्रकार हमने एक सोक पिट बनाया है। इसकी बनाने की विधि क्या है? इसकी बनाने की विधि है, सबसे पहले हम ये गड्ढा करते हैं। गड्ढा करने के बाद इसमें मोटे पत्थर जो अधिक मोटे होते हैं उनको नीचे डालते हैं, उसके बाद में उनसे छोटे पत्थर डालते हैं, उसके बाद में फिर उसमें मिट्टी डाल, जो रेता होती है बजरी जिसको बोलते हैं, बजरी डालते हैं, उसके बाद में फिर उसमें पत्थर डालते हैं, और पत्थर डालने के बाद में छोटे छोटे, मतलब नीचे मोटे उससे छोटे छोटी मात्रा हम ऊपर बढ़ाते आएंगे और लास्ट में ऊपर बजरी से उसको बंद कर देंगे, जिस प्रकार हमने अभी इसको कर रखा है। आप देखेंगे ये ऊपर इसमें बजरी भरी हुई है, तो इससे ये जो पूरा फिल्टरिंग का जो सिस्टम है वो पूरा होता है। तो इस प्रकार हम इसको बनाते हैं। इसके बाद में इसको पानी आने का जो स्थान है, जो आप देख रहे हैं यहाँ पर एक नली लगी हुई है, एक पाइप लगा हुआ है, इस पाइप के माध्यम से पूरा पानी जाता है। आप देख रहे हैं कि इसमें कचरा भी आया हुआ है, तो इस कचरे को, ये पानी आएगा तो ये कचरा भी जाएगा, तो ये कचरा जाएगा तो इसको हम कैसे ठीक करें और कैसे हमारा सोखता गढ़ा ना भरे, इस दृष्टि से हम क्या करते हैं, इसमें अगर हम बड़ा सोखता गढ़ा बनाते हैं तो उसमें एक बड़ा मटका लेते हैं, उस बड़े मटके में छोटे छोटे छिद्र करके उसके बाद में उसके नीचे हम रख देते हैं, जिससे जो भी गंदगी इसमें होकर के आती है पाइप के अंदर से तो पूरा घड़े में एजोब हो जाती है, इकट्ठा हो जाती है, तो उससे क्या है कि जो सोखता घड़ा भरने की स्थिति है वो नहीं रहती, तो उससे क्या है कि पूरा पानी, वो गंदगी को हम बार बार हटाते रहते हैं और लंबे समय तक इसको चलाते हैं। और अगर वो व्यवस्था नहीं है तो हम एक कपड़े का भी उपयोग करते हैं जो आप देख रहे हैं, तो इसमें आप देखेंगे कि जब भी पानी उधर से डालेंगे तो आप देखेंगे कि पानी पूरा एक साथ, देखो तो ठीक ठाक से डालें, तो इस प्रकार पूरा पानी छन करके यह इसमें से आता रहेगा और पूरा पानी इसमें हो जाएगा। तो इससे जो फायदा क्या क्या होगा, इससे फायदा ये होगा कि जो भी मच्छर, अगर पानी रोड पर जाएगा तो वहां मच्छर उत्पन्न होंगे और मच्छरों के द्वारा जो बीमारियां होती हैं उससे बचने के लिए सोखता गढ़े का उपयोग हम करते हैं। तो ये हमारा सोखता गढ़ा है और अभी इसका उपयोग हम प्रत्येक गांव में, प्रत्येक गली में करवाते हैं, जिससे बीमारी से बचने के लिए हम उनको ये आग्रह करते हैं। और दूसरा, पानी का स्रोत भी बढ़ता है। दूसरा विषय और आता है कि हमारे यहाँ पक्का हम सोखता घड़ा नहीं बनाते, क्योंकि उसमें एक थोड़ा खर्चा भी आता है। कुछ लोग बनाते हैं पर अधिक मात्रा में कच्चे बनाते हैं, उसमें करीब 5 से 6 हजार रुपए से 10 हजार के बीच में उसका खर्चा आता है। और ये क्या है कि कई वर्ष तक ये चल जाता है, उसके बाद में हम फिर दूसरा सोखता गढ़ा भी बना देते हैं। तो ये सोखता गढ़े की प्रक्रिया ये है। उसके बाद में जो अगला हमारा जो कार्यक्रम है वो है पोस्टर प्रदर्शन। जल्दी है ना, जय श्री राम। मैं आरोग्य सेविका शालू गुजर, ग्राम मेज। यहाँ हम गांव की महिलाओं को प्रदूषित पानी के बारे में बता रहे हैं कि जो भी हमारे यहाँ पर जो गंदा पानी है वो जाता है तो उससे हमारे लिए क्या क्या नुकसानदायक होता है। उसके लिए यह नदी और तालाबों के किनारे हमें शौच नहीं जाना चाहिए। हमें महिलाओं को ये बताया गया है कि सभी महिलाएं घर में शौचालय का उपयोग करें, कोई भी शौच खुले में ना जाए, क्योंकि वही उन पर जो मक्खियां भिनभिनाती हैं वही हमारे यहाँ पर खाने पर आकर उसको प्रदूषित करती हैं। इसलिए हम सभी को शौचालय का उपयोग करना है। पानी के स्रोत के नजदीकी कपड़े धोना, नहाना, बर्तन धोना, जानवरों को नहलाना आदि काम ना करें। भूमिगत जल को प्रदूषण से बचाने के लिए कुआं कम से कम 6 मीटर की गहराई तथा तक ईंट या सीमेंट से चुना होना चाहिए। पीने के लिए हमेशा हैंडपंप या सार्वजनिक जल के इस्तेमाल करना चाहिए। पानी को हमें हमेशा उबाल कर पीना चाहिए। इसके बाद में जैसे जो पानी उससे क्या प्रदूषित पानी से क्या बीमारियां होती हैं उसके बारे में हम बताएंगे। जैसे मलेरिया रोग है,
मलेरिया रोग एक ऐसा रोग है जो एक मलेरिया एक परजीवी होता है जो एक कोशिकीय प्राणी है। ये परजीवी जब मनुष्य के शरीर के अंदर पहुंच जाते हैं तो उसे मलेरिया हो जाता है। मलेरिया के परजीवी मलेरिया को दस्त व्यक्ति को रक्त से बने होते हैं। ऐसे व्यक्ति का मच्छर एनाफिसी जो एक मादा मच्छर होता है उसके जो खून चूसता है और उसके काटने से हो जाता है। मलेरिया मच्छर हमेशा साफ पानी में ही पनपता है, इसलिए आप हमेशा ध्यान रखें कि हमें ये जरूरी नहीं है कि जहाँ गंदगी है वहीं मलेरिया का मच्छर पनपे। इसलिए हमें हमेशा ध्यान रखना है कि अगर हमारे घर में किसी बर्तन में पानी भरा हुआ है तो उसे ज्यादा समय तक भरा हुआ ना रखें। हमें समय समय पर उसकी सफाई करनी चाहिए। जब किसी व्यक्ति को मलेरिया हो जाता है तो उसको कैसे जांच की जाए उसके मलेरिया के लक्षण है, जैसे उसे ठंड लगना, तेज बुखार, पसीना आना। जैसे व्यक्ति को ठंड लगती है तो सबसे पहले अचानक ठंड लगकर बुखार चढ़ता है, ठंड से शरीर कांपने लगता है, तेज बुखार। इसके बाद बुखार और तेज हो सकता है जब ठंड नहीं लगती परंतु बहुत गर्मी लगती है। कभी बहुत सिर दर्द होता है, कभी करीब 4 से 5 घंटे तक बुखार बना रहता है, पसीना आना, फिर धीरे धीरे बुखार उतरने लगता है और शरीर में खूब पसीना आता है। इस कारण ठंड लगकर बुखार और फिर पसीना आना क्रम कर 1 से 3 दिन तक बना रहता है तो उसे ये मलेरिया के रोग के लक्षण हैं। इधर आइए, जैसे हमारे यहाँ तुलसी है। तुलसी एक ऐसा पौधा है जिसमें घर में एक देवी स्वरूप के रूप में भी उपयोग किया जाता है। जैसे माना जाता है कि जहाँ तुलसी का पौधा होता है वहाँ घर में सुख शांति होती है। तो हमारे गाँव में ऐसे सभी परिवार हैं जहाँ तुलसी का पौधा उपयोग में लाया जाता है। तुलसी का पौधा एक औषधीय पौधा भी है जिसका हम उपयोग काढ़े के रूप में भी करते हैं। जैसे हमने ये काढ़े की थाली है, जैसे ये नीम गिलोय है, हमारे पास इलायची है, काली मिर्च है, लौंग है, सौंठ है, तुलसी है, हल्दी है, इन सभी का हम काढ़ा बनाते हैं। उस काढ़े में इसका उपयोग किया जाता है। सबसे पहले हम भगोने में 1 लीटर पानी लेंगे, उसको उबालने के लिए रख देंगे। उसमें हम जो नीम गिलोय है इसको कूट कर उसमें डाल देंगे। उसके बाद में हम उसमें काली मिर्च, लौंग है, अपने पास सौंठ, ये अपने तुलसी के पत्ते हैं, हल्दी है, इलायची है, इन सभी को उसमें डालकर अच्छी तरह पकाने के बाद जब उसमें 1 या 1.5 गिलास काढ़े का शेष रह जाए, इसका मतलब है हमारा काढ़ा बन चुका है, वह अच्छी तरह से पक चुका है। इसके बाद उसको थोड़ा थोड़ा मात्रा में सभी घर वालों को पिलाना है। जो कोरोना में इसका अधिक उपयोग किया गया है। इसके बाद में है तुलसी के पत्तों को हम जब सुबह मटके में पानी भर के रखते हैं तो उसमें 2-3 पत्ते तुलसी के डालने से उसमें पानी के जो उसमें जो दूषित कण होते हैं वो भी नष्ट हो जाते हैं और पानी में एक अलग सा स्वाद आता है। इसके बाद में जैसे गर्भवती महिलाएं होती हैं उसमें खून की कमी, जैसे जो भी अपनी गर्भवती महिलाएं उनमें खून की कमी होना एक आम बात है, तो उस खून की कमी को जाने कैसे, उसमें सबसे पहले उनके लक्षण है कि उनकी जैसे जो आंखें होती हैं वो सफेद सफेद हो जाती है नीचे से, उनके नाखून हैं वो सफेद हो जाते हैं, तो चेहरा भी उनका सफेद सफेद पड़ने लग जाता है, तो उसकी हमें जांच करनी है। उसके जांच के बाद में जितना हो सके उसको जैसे पोषण वाटिका में जो हमें सब्जी लगाई जाती है उनका उपयोग अधिक करें, और जो भाई अधिक हो तो उसे मतलब आयरन की जो 100 दिन का कोर्स होता है वो गोलियां दी जाती हैं, और उससे भी ना पार पड़े तो उसे हमें डॉक्टर की सलाह देनी चाहिए। और इसके बाद में ये देखिए रत कुमारी, इसको एलोवेरा या अपनी आम भाषा में ग्वारपाठा भी बोलते हैं। ग्वारपाठा का उपयोग हम सभी घरों में किया जाता है। ग्वारपाठा जिसे हमारे जो रसोई घर में हम कुछ काम कर रहे हैं या हमारे बच्चे हमारे साथ खेल रहे हैं, अगर जैसे हमारे हाथ पर कुछ गर्म मतलब जैसे तेल है या दूध है जो गर्म वस्तु गिर जाए और हमारा हाथ जल जाए तो ऐसे में हमें ग्वारपाठे के एक पत्ते को लेना है, उसके ऊपर की जो छिलका होता है उस छिलके को हटाकर जो अंदर का गुदगुदा भाग होता है उस गुदगुदे भाग को अपने उस जो चोट वाला स्थान है उस पर लगाना है। उस जले हुए स्थान पर उसको लगाने से जो जलन है वो बिल्कुल कम हो जाएगी और उसमें फफोली भी नहीं पड़ेंगे और कुछ समय बाद आपका हाथ बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसका उपयोग हमें चेहरे पर जो फोड़े फुंसी हो जाती हैं उसके लिए भी प्रतिदिन इसका उपयोग करने से
और फोड़े फुंसियाँ कम होंगी। और जैसे बाल जो झड़ने लग जाते हैं उसमें भी इसका उपयोग करते हैं तो वो बाल भी झड़ना कम हो जाएंगे। तो प्रतिदिन इसका उपयोग करने से आपको बहुत लाभदायक होंगे। जैसे मैं गर्भवती महिला में खून में कमी होने पर उसकी एचवी टेस्टिंग होती है तो वो किस प्रकार होती है, इसके लिए हम आगे हमारी रेणु बहन जी आपको बताएंगी। इसी में ही अभी एनीमिया की दृष्टि से हम बताने वाले हैं। आवाज नहीं आ रही है। हेलो, आवाज नहीं आ रहा है। हाँ मनोज जी, आवाज आ रही है। हाँ दोबारा से करेंगे। जय श्री राम। आरोग्य सेविका रेणु शर्मा, गांव बाणगंगा। हम जैसे कि हम पूरे संच में एचपी टेस्टिंग करते हैं। जो एनीमिक महिला होती है, ज्यादा एनीमिक महिला होती है, उसको डॉक्टर के पास भेजते हैं और जो सामान्य है उसको हम दवा देते हैं। या हम जो सबसे पहले एचपी टेस्टिंग करते हैं तो महिला के सबसे पहले हाथ धुलाते हैं, उसके बाद में ये पिन है इसको ये वाली उंगली में इसमें लगा के, और फिर बाद में इसमें बीच का ये यहाँ पे है रेड का, इस पे जो ब्लड है उसको लगाते हैं। और ये भी इसके नीचे एक बिंदी है तो उसके नीचे ही होना चाहिए। अगर ये साइड में हो जाता है तो एचपी टेस्टिंग सही नहीं बताता। अगर इसमें है, इसमें जो महिला है उसका 7 से कम है तो उसको हम अति गंभीर एनीमिया बोलते हैं, जिसको हम डॉक्टर के पास भेजते हैं। और जिसका 7 से 10 के बीच में है उसको हम गंभीर एनीमिया कहते हैं, जिसको हम पोषण वाटिका, औषधीय वाटिका और पोषण वाटिका की दृष्टि से हम उसको वो बताते हैं। जैसे कि हम उसको आयरन की टैबलेट भी देते हैं और जैसे कि हम गुड़ चना, सुबह शाम गुड़ चना खाने की सलाह भी देते हैं। इसके साथ ही हम उन्हें हरी सब्जी, पत्तेदार सब्जी जो लोहे की कढ़ाई में बनाने के लिए कहते हैं। लोहे की कढ़ाई में आयरन की भरपूर मात्रा होती है और इसमें सब्जी बनाने से सब्जी में आयरन की मात्रा अधिक बढ़ जाती है। रोजाना लोहे की कढ़ाई में सब्जी बनाने से आयरन की कमी दूर हो जाती है। इसके साथ ही हम गांव में 200 महिलाओं की जांच किए हैं, उनके जिनका एक फॉर्मेट है उसका है, हम उनकी आंखों से और जीभ से और नाखून से पता लगाते हैं कि महिला की आंख सफेद है तो ज्यादा सफेद है तो उसमें उसकी एनीमिया है, एनीमिया की प्रॉब्लम है उसमें। उसके साथ ही जैसे उसके नाखूनों से पता चला जाता है, नाखूनों का कलर व्हाइट सफेद हो जाता है, इससे भी हम एनीमिया की जांच कर सकते हैं। अभी देखो ये महिला तीन का एनीमिक टेस्ट किया है तो इनका एचबी 9.3 आ रहा है। तो इसको हम सलाह देंगे कि गुड़ चना खाइए और पोषण वाटिका की दृष्टि से हरी सब्जी, पालक, हरी मेथी, भतुआ इनको खाइए। और इसके साथ ही ये आयरन की टैबलेट है जिनको सुबह शाम खाना खाने के बाद पानी से एक टैबलेट लेनी है। भोजन के एक घंटा बाद एक आयरन की टैबलेट लेनी है पानी के साथ। इस टैबलेट को दूध के साथ नहीं लेना है। इसके साथ ही ये जो पेट के कीड़ों की दवा है एल्बिंडाजोल, जो बच्चों को दी जाती है। मनोज साउंड आ रहा
आवाज नहीं आ रहा जो बत... कीड़े हैं उनके लिए को आधी गोली दी जाती है और उससे बड़े को एक और ये 6 महीने में एक बार दी जाती है खाना खाने के बाद शाम के टाइम थोड़ा मीठा खिलाने के बाद भी इसको दी जाती है। दीवार हम गांव में दीवार लेखन करते हैं गांव में दीवार लेखन दिखाते हैं जिससे गांव के लोगों को जागरूक तो होते हैं। इसके साथ ही हम जैसे कि नारे लिखते हैं मच्छरों को दूर भगाए मलेरिया से निजात पाइए। इससे एक मच्छरों को दूर भगाने के लिए हम सोखता गड्ढा तैयार करते हैं जो वेस्ट पानी जाता है वो सोखते गड्ढे में जाता है इससे मच्छर पैदा नहीं होते। इसके साथ ही हम नीम जैसे है लोकसभा ने राज्यसभा सबसे बड़ी ग्राम सभा ऐसे ही हम पूरे संत में 30 गांवों में प्रत्येक गांव से संत समिति बनाते हैं उनकी महीने में 2 बार बैठक करते हैं और इसके साथ ही जो सेविका कार्य करती है उसका ये सहयोग करते हैं। इसके साथ ही गुड़ चना खाइए हष्ट पुष्ट हो जाइए इससे ये आयरन की कमी को दूर करता है। सुबह गुड़ चना खाने से आयरन की कमी दूर होती है और एनीमिक और महिला एनीमिक नहीं होती। इसके साथ ही हम सफाई का ध्यान ही स्वास्थ्य का विधान है ये भी हमारा ये सफाई गीत है और इसके माध्यम से हम सफाई के बारे में बताते हैं जैसे कि सफाई का ध्यान ही सफाई रहेगी तभी तो स्वास्थ्य रहेगा ये सफाई का ध्यान ही स्वास्थ्य का विधान है। इस एक मूल मंत्र से बच्चे सबके प्राण है टीवी से बचाए ये ऐसा इसका मान है ऐसा ये हमारा सफाई गीत है जो सेविका गांव में बच्चों को सिखाती है और ये अपने देश में जो सबसे बड़ी बीमारी चल रही है कोरोना के बचाव के लिए भी हम दीवार लेखन करते हैं जैसे कि 2 गज की दूरी बनाइए और मास्क अवश्य लगाए और बार बार हाथ धोए इससे ये कि आपस में दूरी बना के रहे और मास्क का उपयोग करें कहीं पे भी बाजार में जाते समय या कहीं पे भी और बार बार बाहर जाते बाहर से आते वक्त हाथों को हमेशा धोना चाहिए और नहीं किसी से हाथ मिलाएंगे नमस्ते करके काम चलाएंगे कोरोना को दूर भगाएंगे। जैसे कि हम किसी से हाथ मिलाते हैं तो वो नहीं मिलाना चाहिए क्योंकि हाथ मिलाने से संक्रमित ज्यादा फैलता है संक्रमण ज्यादा फैलता है और बीमारी और भी अधिक। इससे अच्छा है कि हम नमस्ते करके ही आगे चले जाए। जैसे कि हमारा अगला कार्यक्रम है जागरण रैली जिसके माध्यम से हम गांव के बच्चों और महिलाओं के जागरण रैली निकालते हैं। उसमें है प्रत्येक सभी नारे लिखे हुए हैं सफाई का जो सफाई वो हथियार है पैनी जिसकी धार है जल है जीवन का सोना इसे कभी नहीं खोना। गुड़ चना खाइए गुड़ चना खाइए गुड़ चना खाइए गुड़ चना खाइए सफाई वो हथियार है सफाई वो हथियार है
सफाई बहुत यह है लोकसभा ना राज्यसभा सबसे बड़ी ग्राम सभा लोकसभा ना राज्यसभा लोकसभा ना राज्यसभा बहु बेटी बाल न जाए बहु बेटी बाल न जाए बहु बेटी बाल न जाए गुड़ चला खाए गुड़ चला खाए लोहे की कढ़ाई में खाना बनाए लोहे की कढ़ाई में खाना बनाए लोकसभा ना राज्यसभा लोकसभा ना राज्यसभा गुड़ चला खाए गुड़ चला खाए लोहे की कढ़ाई में खाना बनाए लोहे की कढ़ाई में खाना बनाए सफाई का दान ही सफाई का दान ही इस एक मूल मंत्र से इस एक मूल मंत्र से राज्यसभा ना लोकसभा राज्यसभा ना लोकसभा बजाय लोगों के लिए इतनी सुंदर प्रदर्शनी के लिए का ये नारा है जल जल का ये नारा है जल जल का ये नारा है घर घर में तुलसी का पौधा लगाइए घर घर में तुलसी का पौधा लगाइए घर घर में तुलसी का पौधा लगाइए गुड़ चला खाए गुड़ चला खाए स्वास्थ्य का दान है स्वास्थ्य का दान है इस एक मूल मंत्र से इस एक मूल मंत्र से सफाई वो हथियार है सफाई वो हथियार है बेटी को शिक्षा दिलवाइए जय श्री राम गेट अनम्यूटेड एक बार सब लोग अनम्यूट हो गए इन लोगों के लिए ताली बजा दीजिए समिति के पदाधिकारी हम सब के बीच में उपस्थित हैं श्रीमान मुन्ना लाल जी जो हमारी प्राथमिक शिक्षा प्रमुख हैं एकल अभियान के और हमारी ग्राम संगठन हेलो बोलिए अभी हम सबके बीच में इस कार्यक्रम के तहत ही हम सबके बीच में पहुंचे हैं माननीय भाई साहब मुन्ना लाल जी मधुर आप मूलतः विराटनगर के रहने वाले हैं और हमारी जो अंचल समिति है उसमें आप प्राथमिक शिक्षा प्रभारी हैं ग्राम संगठन समिति में ऐसा भाई साहब का परिचय है श्रीमान बनवारी लाल जी आप हमारे यहाँ के ग्राम प्रमुख हैं जो यहीं के निवासी हैं श्रीमान बनवारी लाल जी Okay. Let us all give a big round of applause. This has been a wonderful virtual tour for us. Thank you all very much. I'm not hearing it loud enough. Please unmute yourself and give a big round of applause. अभी हमारे श्रीमान मुन्ना लाल जी भाई साहब काम की दृष्टि से क्योंकि इन्होंने सबसे पहले जो एक क्लब आरोग्य योजना जो प्रारंभ अंत में हुई भाई साहब के सानिध्य में ही ये प्रारंभ हुई थी पूरी देख रेख भाई साहब की रही थी इसमें तो उनसे भी आग्रह है कि दो मिनट एक मिनट हम कार्यकर्ताओं की दृष्टि से काम की दृष्टि से कुछ चर्चा करें श्रीमान मुन्ना लाल जी सर जय श्री राम आवाज नहीं आ रही भाई साहब सभी बंधुओं को आज जो दृश्य आप देख रहे हैं
ये केवल एक गांव में नहीं, ऐसे कई गांवों में ये एकल के माध्यम से, आरोग्य फाउंडेशन के माध्यम से ये कार्यक्रम चल रहा है। और कई स्थानों पर ये जो औषधीय पौधे हैं, घर में साग सब्जियां हैं, घर में फुलवारी के लिए हैं, बड़े वृक्ष है, छायादार वृक्ष है, फलदार वृक्ष है, और माता बहनों में रक्त की कमी है उसके लिए उनके खून की जांच है, ऐसे अनेक प्रकार के कार्य को ये सब आरोग्य की बहनें खूब अच्छे प्रकार से उसको निभा रही हैं और घर घर जाकर ये सब लोगों को तैयार करती हैं। और अब लोगों ने इसकी जागरूकता ये है कि सोखता गड्ढा बनाना या फिर औषधीय पौधे लगाना, साग सब्जी के लिए शुद्ध खाने को मिले इसके लिए घरों में सब्जियां पैदा करना, और जैविक खेती अर्थात जो खाद है वो हम यूरिया न डाल करके हम जैविक खाद डालें, जो उपलब्ध होता है अपने घरों में उपलब्ध होता है हम वो डालें, और हम स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहें। साफ सफाई है, शौचालय है उनकी साफ सफाई है, महिलाओं के स्नान आदि कपड़ों की साफ सफाई है, बालकों की साफ सफाई है, जहाँ स्थान पर रहते हैं उसका कचरा निस्तारण है, ऐसे अनेक प्रकार के कामों में हमारे सारे युवा साथी और सब वृक्षारोपण ऐसे अनेक प्रकार का कार्य ये सब लोग कर रहे हैं। पिछले दिनों में इतने सारे वृक्ष लगाए गए और वो वृक्ष भी बड़ी मात्रा में लगाए गए, और उन सबके लिए संकल्प लिया गया कि हम उनका जन्मदिन मनाएंगे अर्थात उनकी सुरक्षा करने के लिए, और वर्ष में जैसे हम अपने बच्चों का जन्मदिन मनाते हैं ऐसे वृक्षों का भी जन्मदिन मनाएंगे, जिसके कारण से वृक्ष बढ़कर तैयार होंगे, हम उसकी सुरक्षा करेंगे। और ऐसा करके अनेक वृक्ष लगा करके ये कार्य किया है, सफाई के माध्यम से घर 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 में जागरूक करना, महिलाओं को जागरूक करना, और वहां जहां पर निस्तारण करने का कार्य नहीं है वहां पर गड्ढा बना करके कचरे को एक तरफ डालना, तो ऐसे अनेक प्रकार के कार्य ये सारी टोली के लोग कर रहे हैं। मैं इन सबको धन्यवाद देना चाहूंगा कि ये सारे लोग मेहनत से और कठोर मेहनत करते हुए समय का कोई ध्यान न रखते हुए खूब आपस में भाईचारे से और प्रेम से ये जितना कार्य कर ले वो सब बधाई के पात्र है। धन्यवाद आप सब लोगों ने सुना, सब लोग इसमें सहयोग कर रहे हैं, सबको बहुत बहुत धन्यवाद। ओके वेरी नाइस, थैंक यू मच। यू कैन आस्क पीपल इफ दे हैव क्वेश्चन, मुकुल सर विल रिप्लाई ऑडियंस। जयश्री, यू कैन आस्क पीपल टू क्वेश्चन इफ दे हैव एनी क्वेश्चन। Specifically, I'll ask any, I see some doctors have joined. Is there any particular question that you have regarding this? Anemia screening and so on? Okay. अगर किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। हाँ, If not, then I'll ask a question. ये जो गांव-गांव में आरोग्य का प्रोग्राम वगैरह हो रहा है, आप बता सकते हैं इससे कितना फर्क आया है उसके पहले में और बाद में? अच्छा प्रश्न है। ये कार्य जब प्रारंभ हुआ उस समय हम लोगों ने कल्पना नहीं की थी कि ग्राम की महिलाएं इतने बड़े बड़े परिवर्तन कर सकती, परंतु चार पांच वर्ष के इन कार्यों में, दो तीन वर्ष के कार्य के बाद ही जो परिवर्तन हुए उससे उत्साहित होकर हम लोगों ने इसका विस्तार किया, क्योंकि वहां उसके परिणाम नजर आने शुरू हो गए थे और अब ये बात बहुत आगे तक बढ़ गई है। अनेक गांव ऐसे हैं जहां पर कि रोकता गढ़ा अब हर परिवार में बन चुका है, और ऐसे गांव में मलेरिया या डायरिया, मच्छरों से होने वाली अन्य बीमारियां जैसे डेंगू इत्यादि, ये सब बीमारियां अब या तो नहीं होती हैं या बहुत कम होती हैं। दूसरा एक बहुत बड़ी उपलब्धि सोखता गढ़ा के कारण ये हुई है कि जमीन का जल स्तर इतना ऊंचा उठा है, जिसके कारण कि गर्मियों के समय में वहां के कुएं, हैंडपंप जो सूख जाते थे अब वो बिल्कुल नहीं सूखते हैं। झारखंड में
और राजस्थान में आप जानते हैं कि कहीं कहीं गांव में पानी की कमी इतनी अधिक है, वहां पर जो पानी का स्तर है जमीन का लगातार उपयोग होते रहने के कारण नीचे जाते जा रहा है। इसका निराकरण अधिकांशतः लोग रेन वाटर हार्वेस्टिंग के द्वारा करना चाहते हैं, परंतु हमने ये सिद्ध करके दिखाया है कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग से भी ज्यादा उपयोगी ये है कि घर से निकलने वाला जो पानी है, जो कि प्रति व्यक्ति प्रतिदिन कम से कम 50 लीटर होता ही है, तो ऐसा 400-500 लीटर पानी प्रति परिवार यदि जमीन के नीचे भेजा जाए तो जल स्तर काफी ऊंचा उठाया जा सकता है। दूसरी चीज जो उपलब्धि अपनी सेविकाओं ने करके दिखाई है वो है कि ग्रामीण क्षेत्रों में जब दवाएं उपलब्ध नहीं होती हैं, ऐसे समय में वनौषधियों के द्वारा कितना अधिक उपयोग इनका है, क्योंकि गांव में एक जगह से दूसरी जगह जाना ये एक बड़ी समस्या है। अभी कोरोना काल में तो उनके द्वारा किए गए कार्य के कारण ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत कम संख्या में और ऐसे लोग हैं जिनको कि हम कह सकते हैं कि संक्रमित हुए हैं, लगभग लगभग पूरे पूरे इलाके के 30-30, 40-40 गांव के बीच में कहीं भी कोई संक्रमित नहीं दिखाई देता। इस वर्ष की एक बहुत बड़ी उपलब्धि जो जिसके ऊपर की हमारा इस समय डाटा कलेक्शन चल रहा है, झारखंड के 90 गांव में जो प्रयास संक्रमण रोकने के लिए किए गए पिछले दिनों, उसके कारण प्रतिवर्ष जो थोड़ा बहुत एपिडेमिक हुआ भी करते थे, इस बार बिल्कुल नहीं हुए। और इसके आंकड़े जो है सरकारी जो अस्पताल हैं उनसे भी और प्रूफ हुआ है। तो इस प्रकार से बीमारियों को रोकने में, स्थानीय व्यवस्था के द्वारा, वनौषधियों के द्वारा इलाज करने में हम लोगों ने एक बड़ी सफलता इसके द्वारा पाई है। जय श्री राम सबों को। मैं प्रभा भट्ट, झारखंड संभाग सचिव, आप सबों का स्वागत है इस वर्चुअल टूर में। मुझे बहुत खुशी है आज के दिन की कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्मदिन और लाल बहादुर शास्त्री का जन्मदिन, इन दो जनों के जन्मदिन के उपलक्ष में आपने ये दिन शुभ दिन चुना, इसके लिए सबों को, आयोजकों को बहुत बहुत बधाई मैं देना चाहती हूँ। और हमारे झारखंड में भी इसी प्रकार का कार्य चल रहा है। अभी मुकुल जी ने बताया, कितना विस्तार से तो नहीं बता पाए होंगे, समय कम है, लेकिन अगर हम आप सबों को मैं इनवाइट करती हूँ, आमंत्रित करती हूँ अपने झारखंड में, जरूर हम वन यात्रा करें, इसके लिए मैं बहुत आभार व्यक्त करती हूँ। धन्यवाद। मिस्टर रमेश जी जैन एक क्वेश्चन पूछना चाहते हैं। मैं ये जानना चाहता हूँ कि अपने अभी कितने गांव में चल रहा है और कितने परिवारों को अप्रोक्सीमेट लाभ हुआ होगा अपना। ऐसा है कि देश के अंदर लगभग 10 राज्यों में, आसाम, झारखंड, उड़ीसा, पूर्वी उत्तर प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य भारत, इन सब राज्यों में कुल मिलाकर अपने 37 एआरसी इस समय चल रहे हैं। एक एआरसी का अर्थ होता है 30 गांव। प्रत्येक गांव में एक एक आरोग्य सेविका है, जो 100 के आसपास परिवारों को हमने उन्हें काम दिया हुआ है कि 100 के आसपास परिवारों के लिए कार्य करती है। तो कई बार गांव बनवासी क्षेत्र में बहुत छोटे होते हैं, तो वो परिवारों का एवरेज 100 के लगभग हम आंकते हैं, और इस हिसाब से अगर हम सोचें तो 37 संच में हम कुल मिला के 1110 गांव में इस समय कार्य कर रहे हैं, जिसको कि 100 से अगर हम 100 परिवार के हिसाब से जोड़े
तो ये 11,000 हो जाते हैं। और फिर 11,000 परिवारों में प्रत्येक परिवार में यदि हम 5 सदस्य भी मिनिमम मान के चले तो 55,000 के करीब आबादी तक अभी आरोग्य योजना पहुंच चुकी। बहुत फिगर्स अच्छे हैं, होप करते हैं कि ये और आगे बढ़े और कर्नाटका में भी बहुत अच्छा काम करें। धन्यवाद। जयश्री, देयर इज अ क्वेश्चन इन चैट बॉक्स, कैन यू रीड? हेलो, हाँ बोलिए। आई एम जगदीश फ्रॉम अमृतसर। क्वेश्चन टू डॉक्टर मुकुल जी। हाँ बोलिए। मुकुल जी, पंजाब संभाग आपके एजेंडा पे कब आने वाला है? <Very nice. laughs> जब आपकी इच्छा हो जाएगी। नहीं मुकुल जी, मैं इसलिए कह रहा हूँ, जहां तक प्राथमिक शिक्षण की बात है, पंजाब में शायद उसकी इतनी प्रायोरिटी नहीं है जितनी आरोग्य की और गतिविधियों की। तो मैं कई बार कह चुका हूँ, पर मुझे लगता है कि हम वो स्टीरियोटाइप करना चाहते हैं, आउट ऑफ द बॉक्स आना नहीं चाहते। ऐसा नहीं है, अगर हमको हमको अगर संबल प्राप्त होगा तो हम जरूर पहुंच जाएंगे, इसमें हमने कभी भी गुरेज नहीं किया। बेंगलोर के लोगों ने सहारा दिया, हम पहुंच गए। और मैंने आपके साथी डॉक्टर रणीश जी से भी बात की थी कि पंजाब में हमें पैराडाइम शिफ्ट करने की जरूरत है, तो उसमें मुकुल जी का सहयोग ज्यादा चाहिए होगा। हम तुरंत पहुंच जाएंगे, आप बुलाइए। लास्ट ईयर आपने मेडिकल कैंप करवाए थे, हम पहुंच गए थे ना। जगदीश जी भाई साहब, आप तो मेरे को फोन कर देना, मैं महीने भर में शुरू करवा दूंगा। मुकुल जी, आपके लिए एक क्वेश्चन आया है। हाउ मच डस द सोकता गड्ढा कॉस्ट? 5,000 रुपए अगर पक्का बनाए तो। कच्चा बनाने में कोई कॉस्ट नहीं है, जो अभी मनोज जी ने आपको दिखाया वो कच्चा था, उसमें कोई कॉस्ट नहीं लगती है। पक्का सोखता गढ़ा राजस्थान में बहुत कम बने हैं, क्योंकि राजस्थान में पानी की ऐसे ही बहुत समस्या है, और इसके कारण वहां पर आप पक्का गढ़ा बना भी देंगे तो उसका उपयोग होना बहुत मुश्किल है। झारखंड में पानी के जमाव बहुत होता है, इसके कारण यहाँ पर जितने भी कम्युनिटी स्रोत हैं, पानी के रिसोर्सेज हैं, जैसे कि हैंडपंप हैं या फिर कम्युनिटी वेल्स हैं, तो उनके आसपास हमने पक्के सोखता गढ़ा बनवाए हैं, और उसमें एक अमूमन सोखता गढ़ा में 5,000 रुपए करीब कॉस्ट आती है, इंक्लूडिंग लेबर। वेरी नाइस, वेरी नाइस। सो डिपेंडिंग अपॉन द रीजनल नीड्स थोड़ा चेंज होगा ना सोखता गढ़ा? बिल्कुल बिल्कुल। I think questions कोई के नहीं रहे, so now Jayashree will give the final brief about this program and tour and everything. So the slide is there. Yeah. So everybody, we all saw what happened in Rajasthan. So next, your question will be, what will happen in Karnataka? What are we going to do? So first of all, I want to congratulate everybody who are here today, who are joined, because you will be one of the pioneers. You will be one of the first ones when we start a chapter to have joined us. We hope in the near future it will really develop into a where we can furnish every village in Karnataka. That is our goal. And as you saw in the virtual tour, it is not just the health, it is empowerment of women, it is cleanliness, it is a holistic development of a village. And unless we develop the villages, the development of India should start from the grassroots. So what have we done? And now we have selected about 30 villages in Mysore area. So we picked that because we already have ACL education activities going on there. So we are very familiar with those villages. So 30 villages are selected in Mysore area, and 30 sevikas, healthcare workers to be trained. And they will be monitored at village level by coordinators, Sanyojak or Sanyojika. So this happens in the rural level. So what happens in the urban level? See, many of you that are watching will be thinking, you know, I will not be able to go to every village every time. So how can I help? So in every way you can help in this. So you've got a brief of what are all the programs that we are doing.
each person has different expertise. Some are doctors, some are engineers, some are having their businesses, pharmacy, allied health, so many other areas of expertise. So in everything we can use your help, because we need every idea, everything that can come across that we can put together and help. So the volunteers from urban area will be the running force behind this. Say if you're a doctor, you can teach them, teach when we have training, you can participate in that. If you're in any other health area, you can do that. If you have expertise in herbal gardens, organic farming, please share that with us. And if you have anything, suggestions regarding creating soap kits, so on, you can do that. Or if at all, you can also help us in all the different activities that we do. Time to time, we conduct awareness activities for which you can volunteer. And sometimes we also have fundraising activities. Nevertheless, you can also monetarily contribute. So these are different ways that we can help. And unless it's a coordinated activity between a village and the urban area, this will not be able to move on. And we are really excited. And the team from the center has really helped us get started. But we need each and everyone's help in this. Next slide. So like I said, you share your area of expertise. We'll put up contacts after that. You can contact our team. First, you can become a member also in our Arogya Foundation. So you can help us train the healthcare workers, you can plan and coordination for fundraising activities, you can give us financial support. So for example, you can adopt a village and you can do activities for that. And overall, spread awareness of work of AFI. So the more people we get aware, the more the work will start getting momentum. So thank you all. You can ask them if anybody has to say something. Yeah. That is agenda number 11, 10. Yeah. Ask. Q&A next. Any questions, anything that can be addressed? That कोई अपना view रखना चाहता है आज के program के बारे में जो attend किए हैं हम उनसे request करते हैं कोई भी कुछ बोलना चाहे तो नमस्ते मैं बोलती हूँ मैं शोभा गुप्ता हाँ दीदी नमस्ते हाँ नमस्ते भाई साहब सबको नमस्ते जो हमने परसों जो प्रोग्राम देखा था उससे आज का प्रोग्राम बहुत अच्छा रहा सबका जो सेविका और हमारे कार्यकर्ता ने जो अपना प्रेजेंटेशन दिया है वो भी बहुत ही सुंदर और अच्छे से प्रेजेंटेशन हुआ है और जो भी ये प्रयास अब वन यात्रा का ऑनलाइन चल रहा है इसके लिए आपको आप लोगों ने जो ये इनिशिएटिव लिया है सबने उसके लिए सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत बधाई कि ये काम से पूरे हमारे जितने भी एकल के लोग हैं वो और भी चाहे वो संस्कार शिक्षा से हो या एकल अभियान के और भी जो हमारे विषय हैं उस हिसाब से भी वो अलग अलग इस तरह से वन यात्रा करेंगे और इसको अपनाएंगे तो इसके लिए मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत शुभकामनाएं देती हूँ बाकी सब बहुत अच्छा रहा ये प्रोग्राम धन्यवाद भाई सब नमस्कार जी सुंदर दमानी नमस्कार मैं डॉक्टर दिनेश शर्मा अमृतसर से नमस्कार नमस्कार मैं डॉक्टर दिनेश शर्मा अमृतसर से प्रांतीय आरोग्य भारती का काम देखता हूँ जी और मुझे आज का आपका जो ये कार्यशाला देखकर बहुत प्रसन्न हुआ मन और जानकर प्रसन्नता हुई कि आरोग्य के क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य चल रहा है और मैं तो ये चाहता हूँ कि कई स्थानों पर जैसे पंजाब है यहाँ पर आपके आरोग्य के विषय में कार्य करने की बहुत आवश्यकता है विशेष रूप से पंजाब प्रांत की स्थिति इस समय आरोग्य की दृष्टि से बहुत ही दयनीय है यहाँ पर कई ऐसी प्रकार की व्याधियां बहुत बढ़ चुकी हैं जो केमिकल्स और अपनी संस्कृति स्वस्थ संस्कृति से दूर हटने के कारण हुई हैं और आपका जो ये कार्य है ये एग्रीकल्चर के क्षेत्र से स्वस्थ आम सामान्य जन के स्वस्थ के क्षेत्र से और सामाजिक जो दिशा और दशा है जैसे यहाँ पर नशा की प्रथा बहुत ज्यादा हो गई है
रक्तालपता के रोगी बहुत हैं, इन सब में बहुत ही ज्यादा ये लाभप्रद रहेगा। और मेरी तो प्रार्थना ये है कि जैसे आपके पास अगर मैन पावर है और आरोग्य भारती जैसे कार्य कर रही है, ये अगर सभी मिलकर कार्य करें तो एक अच्छा मॉडल भी प्रस्तुत हो सकता है और एक अच्छा फल भी निकल कर आएगा। धन्यवाद। मैं श्याम सुंदर जी दमानी जी कुछ कहना चाहते हैं, मैं उनको आमंत्रित करती हूँ। सबको एकल प्रणाम। आज की बेंगलोर आरोग्य चैप्टर की वर्चुअल वन यात्रा बहुत ही सुखद और एकदम अपने को नॉलेज से भरपूर रही। एकल अपने आरोग्य में जो कार्य हो रहे हैं उसका पूरा हम लोगों को अवलोकन भी हुआ। मैं इसके लिए आरोग्य चैप्टर बेंगलोर को और पूरे आरोग्य प्रपल को बहुत बहुत बधाई देता हूं। धन्यवाद। सभी को एकल प्रणाम। मैं बिमल सरावगी बेंगलोर से बोल रहा हूँ। सरिता, आज के दिन 2 अक्टूबर को भारतवर्ष के 2 महान विभूतियों का जन्मदिन है और इस दिन को इतनी बढ़िया से सार्थकता प्रदान की गई है एकल के द्वारा कि मन खुश हो गया। सरिता भंसाली जी, डॉक्टर जयश्री जी, मुकुल जी तथा गांव के सभी लोगों को बहुत बहुत मैं शुभकामनाएं और बधाई देता हूँ कि आज के दिन को जिस तरीके से वन यात्रा में परिवर्तित किया, शायद वहां जा करके भी उतना आनंद नहीं मिल पाता था जितना आज ये वर्चुअल वन यात्रा से आनंद को मिला है। और बहुत बढ़िया से प्रेजेंटेशन उन्होंने बहुत शिक्षाप्रद तरीके से सारी चीजों को बताया है, ये बहुत ही अच्छा लगा। आज एकल हर क्षेत्र में बहुत ही अच्छा कर रहा है और बहुत ही प्रशंसनीय कार्य हो रहा है। इसमें आरोग्य फाउंडेशन ऑफ इंडिया का भी बहुत अच्छा कार्य सुन करके बहुत ही मन खुश हुआ। इसमें सबसे बड़ी एक बात, नई बात सामने आई कि भाई वृक्षों का भी जन्मदिन मनाएंगे, ये इतना इतना सुखद लगा और इतनी अच्छी अनुभूति हुई। यह गांव से ही ऐसा समाचार मिल सकता है, शहरों से तो ऐसे समाचार की उम्मीद नहीं की जा सकती है। तो यह सुन करके इतना अच्छा लग रहा है कि वाकई वाकई इस कार्य से जुड़ करके अपने लोग बहुत ही खुश हो रहे हैं और बहुत ही आनंदित हो रहे हैं। और ऐसे ही वर्चुअल वन यात्रा का प्रोग्राम रेगुलर किया जाए ताकि कोरोना पीरियड के अंदर हम लोगों को ऐसा आभास हो कि हम लोग डायरेक्ट वहां जा करके और सारी चीजों का अनुभव कर रहे हैं। बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत बहुत बधाइयां। धन्यवाद। सभी को मक्खन जी, अब आपकी बारी है। जब तक मक्खन जी आ रहे हैं, मेरा निवेदन है सबसे कि जो भी बैंगलोर से हैं अपना नंबर इसमें जरूर मैसेज में छोड़ें, चैट में। सभी को मेरी तरफ से राम राम। एकल अपने आप में एक बहुत बड़ा विषय है, तो एकल के बारे में मैं बहुत कुछ समय नहीं लूंगा, लेकिन अगर एकल को समझना है तो आप एक शब्द, होलिस्टिक डेवलपमेंट ऑफ रूरल एरिया, रूरल विलेज, समग्र विकास, ये एकल का काम है। समग्र में एजुकेशन भी आ गया, फॉर्मल एजुकेशन, हेल्थ एजुकेशन भी आ गई, डेवलपमेंट एजुकेशन भी आ गई, वैल्यू एजुकेशन भी आ गई, अवेयरनेस एजुकेशन भी आ गई, और यहाँ तक कि ग्राम पंचायत का सुदृढ़ीकरण, रोड, पानी, बिजली, ये सारे विषय, मतलब एक किसी भी गांव का संपूर्ण समग्र विकास, ये एकल का लक्ष्य है। अब इतने सारे विषय अलग अलग होने के कारण हमने वर्टिकल भी अलग अलग बना रखे हैं, तो उस वर्टिकल में एकल आरोग्य भी एक वर्टिकल है जो आरोग्य के क्षेत्र में काम कर रहा है। और मैं केंद्र की टीम को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने हमको अनुमति दी बेंगलोर में काम करने की। जैसे पंजाब वाले कह रहे हैं तो हमने लीड ली और हमको अनुमति मिली, और भगवान राम की कृपा से प्रारंभ में ही एक बहुत सुंदर टीम, बहुत अच्छी टीम हमारे साथ जुड़ी। हमारे परिवार में मुखिया के रूप से शंभूलाल जी, रमेश जी जैन, इनका निरंतर दैनंदिन रूप से हमको मार्गदर्शन मिलता रहता है। कुशल नेतृत्व क्षमता के नाते सरिता जी भंसाली, नलिन जी और जयश्री जी कैलासन, मतलब मैं एक बार कानपुर गया था, मेरा बेटा IIT में था, तो मैंने वहां के टीचर को पूछा कि मेरे बच्चों को तुम कितना घंटे पढ़ाते हो, ये मैं तो उसको सोता हुआ देखता नहीं हूँ।
तो उन्होंने बोला कि हमारे यहाँ पर बच्चे 24 घंटे में 36 घंटे पढ़ते हैं। वो किस्से मुझे आज समझ में आया कि ये चारों पांचों लोग 24 घंटे में 36 घंटे आरोग्य का काम करते हैं। इसके अलावा भी हमारे सचिन जी हैं, सरिता जी हैं, इनको भी मैं देखता हूँ किस तरह एक व्यक्ति 24 घंटे में 36 घंटे का काम कर लेता है। फिर हमको एक टास्क दिया गया कि कार्यक्रम शुरू होने से होते ही सेविकाओं का सिलेक्शन होगा। अब उन सेविकाओं का प्रशिक्षण वो कन्नड़ भाषा के अंदर हो, केवल सेविकाओं का प्रशिक्षण नहीं, जो फैकल्टी है यानी टीचर्स हैं उनका भी प्रशिक्षण हो। और मुझे बहुत बहुत खुशी है कि हमारी डॉक्टर ज्योति लक्ष्मी जी हमारे साथ जुड़ी, उन्होंने इस टास्क को बहुत सहजता से स्वीकार किया और वो सारा जो मटेरियल हमारा केवल हिंदी में था उसको मुकुल जी की सहायता से इंग्लिश में कन्वर्ट किया और इंग्लिश से कन्नड़ में कन्वर्ट किया। और इनकी जो गति है ज्योति जी की, उसको तो देखते हुए मुझे लगता है कि कर्नाटक आरोग्य ट्रेनिंग कॉलेज ऐसी हम वर्चुअल बहुत जल्दी शुरू कर पाएंगे। इसी के साथ हमारे को डॉक्टर्स का बहुत बड़ा चयन, बहुत बड़े लोगों का सहयोग मिला। अभी 28 तारीख को माननीय रमेश जी सरावगी जी के साथ हमारी मीटिंग हुई थी, उसमें देश भर के करीबन 100-125 डॉक्टर्स थे, प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर्स। तो एक आत्मविश्वास जागा कि ये एक प्रोफेशनल एजुकेशन है, मतलब सेविकाओं की ट्रेनिंग कराना एक सामान्य ट्रेनिंग नहीं है, मेडिकली प्रोफेशनल ट्रेनिंग इनको मिले। तो इसके लिए एक डॉक्टर्स की टीम बनी है, उसमें भी हमारे पास साथ में चंद्रशेखर जी, डॉक्टर विनय अग्रवाल जी, राजेंद्र जी कछावा, डॉक्टर पिलानी जी, डॉक्टर अर्चना जी शर्मा, डॉक्टर गिरीश जी बागलकोट, डॉक्टर कृष्णन प्रदीप जी, डॉक्टर रंगनाथ जी, ऐसे बहुत सारे नाम हमारे पास आए हैं। और उसके कारण से हमारा जो ट्रेनिंग का काम है निरंतर ट्रेनिंग चले, और ईश्वर ने चाहा तो हम अभी तो आरोग्य की ट्रेनिंग शुरू की है, फिर उस कॉलेज के माध्यम से हम सब तरीके जो एकल कार्यकर्ता है उनका नियमित कॉलेज एजुकेशन जैसे होती है वैसे हम प्रारंभ करने की स्थिति में होंगे। टीम के साथ बहुत से लोग, उत्साहित लोग, युवा लोग हमारे साथ जुड़े, जिनमें से प्रमुख गायत्री जी रेड्डी, देवेंद्र जी, मनीष जी, भरत जी, मरियप्पा जी, रंगा भट्टा जी, भट्टाचार्य जी, श्रीधर जी, ऐसे बहुत सारे लोगों का सहयोग मिला। ग्रामीण क्षेत्र में काम करने के लिए हमें विशेष कर से बाला सुब्रमण्य स्वामी जी का, कस्तूरी जी का, लता जी का अपार स्नेह, अपार सहयोग मिला। और एक सबसे बड़ी बात, एक वो कहावत है थकावट में रुकावट, जब आदमी थकता है तो किसी पेड़ की छाया के नीचे बैठता है, तो ऐसा हमारा एक वट वृक्ष सत्यम तिवारी जिसको हम बिल्कुल ही वट वृक्ष के रूप में मानते हैं, हम जब काम करते करते थक जाते हैं, घबरा जाते हैं, तो सत्यम जी के वट वृक्ष का आश्रय। अब एक छोटी सी बात और करके मैं वाली विराम दूंगा, हमारी प्रेरणा क्या है, क्यों हम सब लोग इतना सब काम कर पा रहे हैं। तो हमारी प्रेरणा एकल के सभी कार्यकर्ताओं के पास एक 25 ध्येय वाक्य है का पत्रक रहता है, और आग्रह ये रहता है कि सवेरे या शाम उन ध्येय वाक्यों का वो स्मरण करें। 25 के 25 बताना लंबे हो जाएंगे, मैं सिर्फ 5 ध्येय वाक्य बताता हूँ हम क्या दैनिक स्मरण करते हैं। वो है, हम सब भारत माता की संतान है, आज माँ की आंखों में आंसू है, हम माँ के आंसू पोंछेंगे, हम धरती की ताकत जगाएंगे, हम देश को सुखी बनाएंगे, हम अपने गांव को आदर्श गांव बनाएंगे, हम देश के लिए, देश हमारा, ये भाव जगाएंगे। और आखिरी में मैं पुनः सरिता जी, जो अपने आप में संस्था है, कुछ लोग योजना बनाते हैं और उनके तो मस्तिष्क में योजना स्वतः पैदा होती है, योजनाएं बहुत सारे लोगों के दिमाग में पैदा होती है, लेकिन ये व्यक्तित्व योजनाओं को कार्य रूप में परिणित करना, उसके लिए सारे संसाधन जुटाना,
लोगों से संपर्क करना बहुत बड़ी विशेषता है। कोई भी संगठन लोगों के समूह से, लोगों के जुड़ाव से बनता है। तो इस मामले में हमारे नलिन जी का बड़ा चमत्कार है। वो दैनिक रूप से 10 से 15 लोग, 20 लोग से मिलते हैं, विभिन्न सामाजिक संस्थाओं से मिलते हैं। वो बावला कब तो बिजनेस करता है, कब सोता है, कुछ आइडिया नहीं। बहुत जबरदस्त, और कम से कम भी 25 फोन मेरे पास आते हैं कि भाई साहब इनसे बात करिए, भाई साहब इनसे बात करिए, भाई साहब मैंने इनसे बात कर ली। जिस संस्था के अंदर ऐसे कर्मठ कार्यकर्ता हो, सफलता स्वतः मिलती है। फिर हमारे डॉक्टर कैलासन जी, जयश्री जी कैलासन बहुत बड़ी डॉक्टर हैं। शुरू शुरू में मेरा उनसे परिचय नहीं था, तो मुझे लगता था कि डॉक्टर होने के नाते वो कितना समय दे पाएगी। लेकिन ये मेरा अपना सौभाग्य है कि इनका पूरा परिवार एकल से बहुत समय से जुड़ा हुआ है, संघ के विविध नियमों से जुड़ी हुई है। तो इनको संगठन क्या होता है, संगठन में कैसे काम करता है, इसकी तो शिक्षा देने की जरूरत नहीं पड़ी। और इन्होंने बहुत ही कम समय में एक बहुत बढ़िया फील्ड का ऑर्गेनाइजेशन, संगठन खड़ा किया, और इसी कारण से हमने बहुत कम समय में और बहुत अच्छी प्रगति हम कर पाए। इसके अलावा बहुत सारे एनजीओस, मैं भी जानबूझकर नाम नहीं लूंगा, क्योंकि क्या होता है कि कुछ एनजीओ का नाम ले लिया और कुछ का छूट गया तो पाप हो जाता है। बहुत सारे एनजीओस हमारे सपोर्ट में आए हैं, सहयोग कर रहे हैं, हम उनको एक संक्षिप्त रूप में बना रहे हैं। तो उसके बाद अगली मीटिंग में मैं उनके बारे में भी चर्चा करूंगा। और सबसे बड़ी बात, दानदाता। बेंगलोर से अधिक दानदाता किसी शहर में नहीं है। ये बात ठीक है कि हमारा अभी कलेक्शन कम रहा होगा, लेकिन एक बहुत बड़ा हब है ये। बहुत बड़े लोग, बहुत समझदार लोग, बहुत पैसा कमाने वाले लोग रहते हैं, बहुत आईटी कंपनियां हैं। परंतु मैं दानदाताओं से इतना ही आग्रह करूंगा, इतना ही निवेदन कर रहा हूं कि पहले हम काम करके बताएंगे, उसके बाद हम आपके पास आएंगे। अभी 28 तारीख को जो रमेश जी के साथ मीटिंग थी, तो वहां भी ये रिसर्च चला था कि धन संग्रह कैसे होगा। तो उन्होंने बहुत बढ़िया बात कही कि महाराणा प्रताप थे तो भामाशाह, अगर महाराणा प्रताप नहीं होते तो भामाशाह नहीं होते। तो आप महाराणा प्रताप बनिए, भामाशाह स्वतः आएंगे। तो मेरी टीम की तरफ से मैं आप सबको एकदम आश्वस्त करना चाहता हूं कि मेरा हर कार्यकर्ता, हर व्यक्ति, फाउंडेशन का हर सदस्य महाराणा बन के बताएगा, काम करके बताएगा, भामाशाह स्वतः आएंगे। उन सबका हृदय से मैं पहले से स्वागत करता हूँ। इतना कहकर मैं मेरी वाणी को विराम देता हूँ। भारत की जय। शंभूलाल जी, थैंक्स गिविंग के लिए आग्रह कर रही हूं शंभूलाल जी से। हाँ, आवाज पहुंच रही है आप तक? आ रही है। जय श्री राम। आरोग्य फाउंडेशन का आज का जो प्रोग्राम इतना सुंदर, इतना ज्ञानवर्धक रहा कि मुझे लगता है कि मेरे अलावा आप, मेरे मुझे तो खुशी हुई है, आप सबको भी इसका आनंद मिला होगा। ये वर्चुअल टूर था। ऑफ हो गया। शंभूलाल जी अनम्यूट कीजिए, अनम्यूट। ऑफ स्क्रीन हो गए लगता है। वो ऑफ स्क्रीन हो गए, शायद रीकनेक्ट हो रहे हैं। शंभूलाल जी के थैंक्स गिविंग के बाद में सिर्फ हमारा 3 मिनट का प्रोग्राम हो रहा है, तो मैं सभी से उम्मीद करती हूँ कि आप 3 मिनट का इंतजार और करिएगा और फिर आज का प्रोग्राम हमारा समाप्त हो जाएगा। शायद उनका डिस्कनेक्ट हो गया था। आ गए। हाँ जी, अभी मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ सब पार्टिसिपेंट्स को, बाहर से आए हुए भी और जो बाहर से जुड़े हुए हैं वो भी। स्पेशली मुकुल जी को प्रणाम करता हूँ। जयश्री जी ने बहुत अच्छा प्रोग्राम बताया हमको। सरिता जी, आपका तो जवाब नहीं है। नलिन जी के एफर्ट्स बहुत तगड़े हैं। मक्खन जी भाई साहब
बहुत ही सुंदर आपकी व्यवस्था है, आपके काम है। छत्तीसगढ़ से प्रभा जी, मेरा ख्याल है वही प्रभा जी है जिन्होंने अटेंड किया है अपना प्रोग्राम, और उनको भी मैं प्रणाम करता हूँ। और आप सबको एक बार दिल से धन्यवाद देता हूँ कि आप ऐसे प्रोग्राम में आगे भी निरंतर अटेंड करते रहें और हमारे हौसले बढ़ाते रहें। धन्यवाद। सरिता जी एक मिनट, सरिता जी हाँ बोलिए। एक मेरी मतलब तारीफ करने की हिम्मत नहीं हो रही थी, पर फिर भी मैंने हिम्मत जुटाई है। इस संपूर्ण कार्यक्रम को सुचारू रूप से सक्सेस करना और बेंगलोर चैप्टर को गति देना, इसमें हमारे डॉक्टर मुखर्जी भाटिया का जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है, शब्द नहीं है, तारीफ नहीं करनी चाहिए। लेकिन वाकई में मेरे जीवन में इस तरह के क्रिएटिव और मतलब जिसके रोम रोम में आरोग्य बसा हुआ हो, रोम रोम में संस्था बसी हुई हो, ऐसे बहुत कम लोग देखने को मिलते हैं मेरे को। दूसरा शोभा बहन, शोभा गुप्ता, वो मेरी छोटी बहन से जैसी है, राजस्थान से है। उन्होंने राजस्थान में जो पूरा पीछे पढ़कर इसको ऑर्गेनाइज किया, तो मैं शोभा जी को भी छोटी फिर प्रणाम करता हूँ। नहीं भाई साहब, मैंने कुछ नहीं किया, सभी आप लोगों का प्यार और नहीं शोभा जी, मैं तो आपको जानता हूँ पिछले 5-7 साल से, आपका तो गजब का मामला। नमस्कार शोभा जी, मैं नमस्ते दीदी, नमस्ते। मैं अब आदित्य को सबसे पहले थैंक यू बोलूंगी जिसने इस पूरे प्रोग्राम को सिंक्रोनाइज किया और टेक्निकली हैंडल किया। पता नहीं मैं कब तक उसको डिस्टर्ब करती रहती और बोलती रहती ये डालो वो डालो, बट आई एम रियली थैंक्सफुल फॉर दैट कि दूर होते हुए भी तुमने इस प्रोग्राम को इतना सुंदर सिंक्रोनाइज किया। और अगर अब वो वीडियो अटैच हो गया तो तुम उसे अटैच प्ले करो, एंड आफ्टर दैट वील हैव द शांति मंत्र। एकल नमस्कार, आशा है आज की टूर आप लोगों को सबको पसंद आई होगी। FTS के बारे में सब जानते हैं, आरोग्य फाउंडेशन भी उसी का एक हिस्सा है। जैसे कि गांव में हम पढ़ाई करा के बच्चों में पढ़ाई के बारे में अवेयरनेस डाल रहे हैं, वैसे ही आरोग्य के द्वारा गांव में स्वास्थ्य शिक्षा की जानकारी दी जाती है, जो कि बहुत ही कमी है। इस टूर में आप लोगों ने जाना होगा किन किन छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाजी के चक्कर में कई तरह की बीमारियां हो जाती है, जैसे मलेरिया है, खून की कमी है या जो भी है। ये हमारी सेविकाएं गांव-गांव में काम करते हुए वॉलेंटियरली कितना अच्छा काम कर रही है। सोचिए पूरे भारत में 1,00,000 स्कूलों में पढ़ाई हो रही है, बट अभी हम सिर्फ 1100 गाँवों में ही आरोग्य फाउंडेशन पहुँच पाए हैं। अब इस दिशा में हमें आगे बहुत ज़ोरों से बढ़ना है, इसीलिए आज ये प्रोग्राम रखा है। आशा करते हैं आप हमेशा हमसे जुड़े रहेंगे। कोई भी अगर इस बारे में और जानकारी चाहता है तो हमें कांटेक्ट करें, हमारी बैंक डिटेल है। अगर कोई तरह का आप फाइनेंशियल सहयोग देना चाहते हैं तो उसका भी आप काम कर सकते हैं। हमारी इसकी एनुअल मेंबरशिप 1200 रुपया है और लाइफ मेंबरशिप 21,000 रुपया है। एक गाँव का एडोप्शन 30,000 रुपया, उसमें हम इस सेविकाओं की सैलरी आती है, प्लस गांव में अगर पौधारोपण करवाना है, सौख्ता गड्ढा बनवाना है या और भी कोई काम होते हैं, एनीमिया की दवाइयां दिलवानी है, वो सब मिला के एक गांव का एक साल का खर्चा मात्र 30,000 रुपये आता है। तो आप जिस तरह भी सहयोग करना चाहे, कर संदाजी के चक्कर में कई तरह की बीमारियाँ हो जाती है, जैसे मलेरिया है, खून की कमी है या जो भी है। ये हमारी सेविकाएँ गाँव-गाँव में काम करते हुए वॉलेंटियरली कितना अच्छा काम कर रही है। सोचिए पूरे भारत में 1,00,000 स्कूलों में पढ़ाई हो रही है, बट अभी हम सिर्फ 1100 गांवों में ही। ठीक है आदित्य साहब, शांति मंत्र प्ले कर। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चिद्दुःखभाग् भवेत्। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः।
अब ये मंच सबके लिए खुला है 5 मिनट के लिए, अगर कोई भी कुछ बोलना चाहते हैं वेरी वेल वेलकम टू स्पीक अप। रीता जी हम बताएं? बोलिए। नमस्कार सचिन जी, अच्छा लगा आपको देख के। नहीं नहीं, मैं शुरू से ही आपके साथ हूँ। सबसे पहले तो आप सबको बहुत बहुत बधाई कि नई कमेटी ने जो जिस हिसाब से जिम्मेवारी ली और उसके बाद में ये जो प्रोग्राम किया है उसके लिए जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है। और मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है, हमेशा हम सब अभी एकल परिवार है और आप सब मिलके काम करेंगे, कोई भी काम हो तो आप हमें याद कीजिए। धन्यवाद। थैंक यू। और भी कोई कुछ बोलना चाहे तो? क्या बोलते हो? एक मिनट, मैं थोड़ा सा पूछ लेती हूँ। एक मिनट। अपने संभाग की सभी जितने भी नगर संगठन है उनकी एक समिति बनी हुई है जिसके चेयरपर्सन दमानी जी हैं और सचिव अपने सचिन जी हैं। और सचिन जी के बारे में तो मैं हमेशा सबसे एक ही बात कहता हूँ कि जब राम जी आए थे ना तो सभी देवी देवता विभिन्न रूप में आए थे, तो एकल रूप में जो राम जी आए हैं उसमें हनुमान का स्वरूप सचिन जी आए हैं और इनका इतना बड़ा स्नेह इतना बड़ा प्यार रहता है, हर चैप्टर को सपोर्ट रहता है, तो ये एक जानकारी के लिए आपको बताता हूं। दमानी जी कुछ बोलना चाहते हैं? अरे भाई क्या बोलूं, इतना बढ़िया सुंदर प्रोग्राम, आप आरोग्य चैप्टर के हैं, डॉक्टर कर्नल अशोक भी हैं जिनको आरोग्य का दिया है, हमारे माखन जी हैं, तो अभी इसको फटाफट साउथ में सब जगह अपने को चालू करना है और आपको लीड लेनी है। इतना सुंदर प्रोग्राम वर्चुअल वन यात्रा रियली बहुत इंफॉर्मेटिव रही है अपने को, और मैंने भी आज ये फर्स्ट टाइम वन यात्रा की थी आरोग्य की, तो बहुत आनंद आया, बहुत मजा आया। बिमला क्या माखन जी तैयार है ना? एकदम तैयार है, थोड़ा बात आगे दीजिए। टिप जब एक क्लास का आया था ना एजुकेशन का ट्रेनिंग का, सुनिए सुनिए, सब बातों में आगे निकल रहा है। सचिन जी, माखन जी, सविता जी, बहुत बहुत बधाई, और बाकी जितने भी आप लोग हैं, इतनी बढ़िया टीम है तो डेफिनेटली तो सविता लगी रहो। थैंक यू बिमला, तेरा साथ दमानी जी का। मैं एक बात बताऊं दमानी जी, बिल्कुल हमेशा रहेगा हम सब साथ में। आशीर्वाद पहले दमानी जी, मेरे को 3 महीने पहले श्याम जी ने कहा, मुझे को 3 महीने पहले श्याम जी ने कहा था कि आपको एक चैलेंजिंग टास्क देते हैं, तो मैंने उनको कहा कि टास्क कोई चैलेंजिंग होता ही नहीं है, आपको टास्क दीजिए काम हो जाएगा। सही है, मुझे का काम शुरू हो गया। करेक्ट है। और माखन जी बोल रहे हैं, बहुत ही सही बात बोले हैं आप, और हमारे साथ में एक और है अपने सचिन जी। हाँ हाँ, तो एकदम हनुमान जी है बेसिकली, वो बिल्कुल हनुमान जी है, तो उनको नमन करता हूं। एक बार मैंने उनको धन्यवाद नमन किया तो उनका कि मैं तो छोटा हूं, तो मैंने कहा आपका जो पार्थिव शरीर है वो छोटा है लेकिन आपके अंदर जो आत्मा है हनुमान की वो बहुत बड़ी है, तो मैं उनको हमेशा नमन ही करता हूँ। बजरंग बली की जय। अभी अपना जो बेंगलोर का है नी अपना टारगेट की अपने एमपी में वहाँ ये गंगावती के पास में ना, तो हनुमान जी का है वहाँ, तो श्याम जी ने रिक्वेस्ट किया था लास्ट टाइम आप भी थे कि वहाँ महीने में एक बार पूजा करके पूरे अपने इसमें देख उसका प्रसारण होना चाहिए नंबर वन, और दूसरा वहाँ कोई बड़ा कार्यक्रम भी होना चाहिए। अभी तो खैर कोरोना है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इसके लिए कम से आपने श्रीनिवास जी को रिक्वेस्ट किया है, आप भी थोड़ा फॉलो करके मंथली एक कार्यक्रम। मैं आपको निवेदन करूं, हम्पी के अंदर ट्रेनिंग सेंटर, हाँ जिस दिन आप कहेंगे वो तारीख दे दो, उस दिन उद्घाटन कर देंगे। अरे वाह, मेरा ये है कोरोना निपट जाए
फिर आप मेरे को तारीख दे देना, उस तारीख को उद्घाटन कर देंगे। सब सब जगह तैयार है, इसको स्थान तैयार है, देने वाले तैयार है, लेने वाले तैयार है, समिति तैयार है, और वहाँ ट्रेनिंग सेंटर को चलाना है। आगे बढ़े। अच्छा, अभी अपना ये आरोग्य का भी कितने गाँव में कर्नाटका में चालू हो गया जी? अभी 30 गांव में, मैसूर अंचल में 30 गांव में शुरू कर रहे हैं। गांवों का चयन हो गया है, प्रशिक्षण की तैयारी हो गई है। प्रशिक्षण में तो बताऊं आपको, हमारे डॉक्टर ज्योति जी ने बहुत मेहनत करी, बहुत मेहनत करी। सही है। माखन जी, अभी डॉक्टर रंगराज जी भी हैं पार्टिसिपेटिंग, वो भी होम्योपैथी डॉक्टर हैं। धन्यवाद दिया ना। हाँ, मैंने धन्यवाद दिया ना, नाम सुना। कृष्ण जी, रंगराज जी, आप डॉक्टरों का रंगराज जी बोलिए आप कुछ। हेलो, हेलो, डॉक्टर पिलानी साहब भी हैं, पिलानी साहब भी हैं। डॉक्टर पिलानी साहब अगर हो तो आपका भी आशीर्वाद चाहिए। इस डॉक्टर रंगनाथ, यू कैन स्पीक रंगराज सर। हेलो, नमस्कार। You are muted. Yeah, so this week we are planning to go to Mysore. Mysore may be a team hai. We'll meet with them and then arrange for interviewing sevikas and training. Everything. Training for the training. Myself, Sarita ji, then Gayatri ji, Dalin Satyam, all of them will be going. Because of Corona, just few people are going now. So once things stabilize, we will probably have the training and everything. Training Bangalore mein hoga ya Mysore mein? Mysore mein hoga. Okay. So Satyam is present. I would like Satyam to speak up some one word. He's been silent. Don't think he's here. Rangarajan sir is trying to connect. Satyam ji. Satyam. Anji, Ram Ram sabko. अरे यहीं पे हूँ मैं, कहीं चुपचाप बस रहता हूँ साइड में, ऐसा कुछ नहीं, सुन रहा हूँ ना। आशीर्वाद वचन दे दो थोड़े से। अरे इतने बड़े बड़े लोग हैं, मैं क्या आशीर्वचन दूंगा। मैं तो आशीर्वचन मक्खन जी का आशीर्वचन लेके ही आज गदगद हूँ, पूरा एकदम वटवृक्ष बना दिया उन्होंने मेरे को। ठंडी ठंडी खाऊं मैं। सत्यम बोल रहा है क्या? हाँ जी, दमानी जी, राम राम। राम राम, राम राम। कुछ बोलो सत्यम, और रेडी रहो सैटरडे के लिए, संडे के लिए। संडे के लिए रेडी हूँ, संडे को मेरा भाई भी साथ में चल रहा है, तो काफी एक्साइटेड है हम दोनों इस काम को लेके। अगले महीने कोयम्बटूर चलना है। कोयम्बटूर चलने के लिए तो हमेशा रेडी रहेंगे हम लोग। क्यों, ससुराल लेंगे? नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, कोयम्बटूर की ड्राइव बड़ी अच्छी है। ससुराल के लिए तो पहले लड़की ढूंढ दीजिए आप मेरे लिए। हमारे पास ससुराल लड़के हैं, तुम शादी के लिए तैयारी नहीं कर रहे हो। आजकल लड़कों को खुद को ढूंढनी पड़ती है। लड़की का बायोडाटा भेजो, लड़के का। सत्यम क्या क्या है यार, तिवारी है ना। और श्रीधर जी भी है। अरे तुमने बायोडाटा बनाया है क्या सत्यम अपना? नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं तो किया दमानी। इसके बगैर हमको क्या मालूम पड़ा है भाई, कैसे लड़की तेरे को क्या चाहिए, कुछ लिखना तो पड़ेगा। एकल में कोई भी काम देते हैं तो डिटेल के साथ देते हैं, समझ गया।
चलो जी बहुत चलो फिनिश करें जी। हाँ जी रैप अप करते हैं। सरिता जी फिनिश करो। कौन है सरिता जी? सरिता जी बोलिए। सरिता जी एक मिनट। श्रीधर जी वो he asked question about thing Sokta Pit, so I think he has expertise in that, so वो भी है। no he is our Sridhar. Our Sridhar. नहीं Sridhar चक्काड़ी नहीं Sridhar. ठीक है okay क्या पहला सन जी माँ का जो स्वरूप होता ना वो सरिता जी से सीखो इसको क्या बोलना। चलो तो सभी धन्यवाद, मीटिंग करते हैं, बहुत अच्छी रही। अब मैसूर की ट्रिप के बाद नेक्स्ट रिजल्ट के साथ ठीक है। थैंक यू धन्यवाद। नमस्कार सभी। थैंक यू।